Good afternoon, dear students. Welcome to this live webinar on the Hindu and Indian Express articles. As you all are well aware that we have started an exercise in which I am on a daily basis sharing important articles that you are supposed to read from the Hindu and Indian Express. I share it daily on my Telegram channel, Jawad Qazi Current Affairs. And for class students, these are shared in your respective Telegram class groups also. Then at the end of the week or 10 days, we are scheduling this kind of a webinar wherein, along with notes, we are having a discussion on the important articles of the week or say 10 days that have gone by. We are intending to make this a regular feature and also decide the frequency and a particular day and time for it so that it becomes easier for you also to plan your activities accordingly. So in today's session, we will be discussing the articles from 24th of June to the 3rd of July, that is up till yesterday. I have already shared the notes on the Telegram channel as well as in your respective class Telegram groups. So you would be having them. Even if you're not having as of now, I'll be sharing the notes on the screen. So that should facilitate our discussion. So without further ado, friends, let us start our discussion of articles for the last 10 odd days or so. I'll just share the notes here with all of you. Just enhance the view so that okay. So I hope the notes are visible. Here we are discussing the Hindu and Indian Express articles from 24th of June to 3rd of July in a live webinar on YouTube. The first article that we are supposed to see for today is Ease of Harming the Environment. This is a very good article that was published in Indian Express, and it deals with the draft environmental impact assessment notification for 2020. This draft EIA notification has been put up for public consideration, and once it is approved, it will replace the earlier notification that had come in 2006. Now let us understand what is this environment impact assessment process in the first place. EIA process, basically, friends, scrutinizes the potential of environmental impact and negative externalities that a project may have. So before a project is actually taken up, the ground is broken and you know you make investments in that project, we need to beforehand check what kind of environmental impact and negative aspects this project may portend in the future. Aur isiliye पहले ये एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट या स्टडी करवाई जाती है। ये स्टडी फिर दोस्तों बताती है कि क्या हमें इस प्रोजेक्ट को रन करना है जैसा अभी प्लान्ड है, या उसको मॉडिफाई करना है, या अगर वो बिल्कुल ही खराब है तो उसको कैंसिल कर देना है। ये कौन करता है? ये एक एक्सपर्ट अप्रेजल कमिटी करती है जिसमें साइंटिस्ट और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एक्सपर्ट होते हैं। ये कमिटी अपनी रिपोर्ट प्रिलिमिनरी फॉर्म के अंदर में पब्लिक कंसिडरेशन के लिए पब्लिश करती है, मतलब वो अपनी स्टडी करते हैं और फिर ये रिपोर्ट पब्लिक डोमेन में आता है और उस रिपोर्ट पर फिर पब्लिक अपना रिस्पॉन्स दे सकती है। एक बार पब्लिक रिस्पॉन्स आ जाए उसके बाद में फिर ये एक्सपर्ट अप्रेजल कमिटी अपनी फाइनल रिपोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट को सबमिट कर देती है। ठीक है, जो भी रिकमेंडेशन इस रिपोर्ट में दी जाती है, जनरली स्पीकिंग ये बाइंडिंग होती है रेगुलेटर्स पर। ठीक है, अक्सर बिजनेसेस भारत में इस एस्पेक्ट को ईआई को एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट को एक थॉर्न की तरह देखते हैं, अपने रास्ते का एक रुकावट की तरह देखते हैं, क्योंकि नेचुरली प्रोजेक्ट्स इंप्लीमेंट करने में एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट जो है वो कभी कभी नेगेटिव एस्पेक्ट्स फ्लैग करता है और उसके चलते नेगेटिव रिकमेंडेशंस जाती है एंड बिजनेसेस आर ऑफ्टन वेरी अबाउट दीज काइंड ऑफ रिपोर्ट्स। ठीक है, अब हम समझते हैं इसका इंपॉर्टेंस क्या है। दोस्तों राइटर बताते हैं कि एनवायरनमेंट में प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल
बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार कोई एनवायरमेंटल डिजास्टर हो जाता है तो उसके बाद उसको रेमेडी करना बड़ा मुश्किल है। रिसेंटली हमने विशाखापट्टनम में गैस लीक देखा है, नेवेली में अभी बहुत हाल ही में बॉयलर्स में ब्लास्ट हुआ है, भोपाल गैस ट्रेजेडी से आज भी लोग जूझ रहे हैं, और इस किस्म के डिजास्टर्स जैसे ऑयल स्पिल्स हैं, इनका इम्पैक्ट काफी वक्त तक लिंगर करता है। इसलिए जरूरी है दैट वी आर बेटर श्योर देन सॉरी, ठीक है। इसीलिए एनवायरमेंट हार्म ना हो इसलिए इस काइंड के इस तरीके के असेसमेंट जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं। भारत कई सारी ट्रीटीज का भी पार्ट है जिसमें इस किस्म का प्रिंसिपल एनश्राइंड है, मतलब वी आर लीगली बाउंड टू एंश्योर दैट दिस प्रिंसिपल, प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल इज एक्चुअली प्रैक्टिस्ड एंड इम्प्लीमेंटेड। ऑल्सो मेनी सुप्रीम कोर्ट जजमेंट्स हैव यू नो मेड इट मैंडेटरी दैट वी डू यू कैन से फैक्टर इन द एनवायरमेंटल इम्पैक्ट ऑफ एनी प्रोजेक्ट्स। सो दिस एक्सरसाइज इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वन। अब ये हो गई यहाँ तक इस असेसमेंट की बैकड्रॉप या समरी। अब रीसेंट जो ड्राफ्ट आया है उस पर क्या इश्यूज है या उसमें क्या क्रिटिसिज्म है उसके पॉइंट्स को अब हम समझने की कोशिश करते हैं। राइटर बता रहे हैं कि ये जो ड्राफ्ट है ये EIA को यानी इस एक्सरसाइज को एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट की एक्सरसाइज को कमजोर बनाता है और इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है इसको कम करता है, ठीक है। ये पहला क्रिटिसिज्म EIA को कमजोर बनाना और दूसरा इसकी ट्रांसपेरेंसी को कम करना। अब क्या क्या इसमें स्पेसिफिक प्रॉब्लमेटिक चीजें हैं उनको हम देखते हैं। पहला एक्स पोस्ट फैक्टो क्लियरेंस। ये जो एक्स पोस्ट फैक्टो ये फ्रेज है दोस्तों, इसका मतलब होता है कोई चीज जब हो जाती है उसके बाद में आप स्टेप लेते हैं, दैट इज एक्स पोस्ट फैक्टो। निकल जाने के बाद में वक्त जब आप कोई चीज या स्टेप लेते हैं दैट इज एक्स पोस्ट फैक्टो। एक्स पोस्ट फैक्टो क्लियरेंस रूट इस नए ड्राफ्ट में इंक्लूड किया गया है, ये राइटर हमें बताते हैं, ठीक है। अब इससे क्या दिक्कत आ रही है? इससे दिक्कत ये है कि अगर सपोज किसी प्रोजेक्ट की केस में अप्रूवल नहीं लिया गया था, ठीक है, या दूसरा और कोई उसके अंदर में इशू हो गया तो बाद में भी जो जिसका भी ये प्रोजेक्ट है वो एक असेसमेंट प्रोसीजर के जरिए से फिर से उसको रेगुलराइज करवा सकता है, ठीक है। मींस एब इनिशियो टू स्टार्ट विद वो असेसमेंट नहीं किया गया, ठीक है, या उसके अंदर में कोई बाद में दिक्कत निकल कर आती है तो उस केस में उसी प्रोजेक्ट को फिर से रेगुलराइज किया जा सकता है और उस केस में नेचुरली कुछ फाइंस वगैरह दे करके ये सारा मामला जो है वो डील किया जा सकता है। दैट इज व्हाट इज मेंट बाय एक्स पोस्ट फैक्टो क्लियरेंस। नाउ व्हाट इज द प्रॉब्लम विद दिस? दिस ऑब्वियसली गोज अगेंस्ट द कोर्ट डिसीजंस दैट हैव कम। कोर्ट्स ने इससे पहले बहुत क्लियरली कहा है कि पहले ही एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट होना चाहिए। अगर हम इस तरीके से लीगलाइज कर देंगे एक्स पोस्ट फैक्टो क्लियरेंस को तो फिर क्लियरली ये सुप्रीम कोर्ट और दूसरे कोर्ट्स के जजमेंट्स के खिलाफ जाती है बात, ठीक है। और इसकी वजह से नेचुरली एक लूपहोल और एक बैकडोर एंट्री एक तरीके से बन जाएगी कि पहले भले से क्लियरेंस नहीं था या जैसा क्लियरेंस था वैसा प्रोजेक्ट नहीं हुआ उसके बावजूद उसको बाद में जो है वो रेगुलराइज कर दिया जाएगा, ठीक है। इंग्लिश में एक फ्रेज है फेट अकम्प्लाई। फेट अकम्प्लाई मतलब अब जो हो गया सो हो गया, उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये जो एटीट्यूड होता है दैट इज फेट अकम्प्लाइंग, व्हाटएवर हैज हैपेंड वी एक्सेप्ट इट एंड ट्राई टू मूव ऑन। अब दूसरे एरियाज में मे बी वी कैन एक्सेप्ट फेट अकम्प्लाइज इन सर्टेन थिंग्स बट व्हेन इट कम्स टू एनवायरमेंट देन इट इज समथिंग वेरी सीरियस। तो ये पहली इसके अंदर की प्रैक्टिकल दिक्कत है एक्स पोस्ट फैक्टो क्लियरेंस, ये याद रखना। दूसरा इसमें मसला है शॉर्टनिंग ऑफ टाइम फॉर पब्लिक टू फर्निश रिस्पॉन्सेस। पहले जो नोटिफिकेशन 2006 वाली उसमें जो पीरियड दिया गया था पब्लिक के रिस्पॉन्स के लिए वो रिस्पॉन्स जो है वो अब टाइम उसका कम कर दिया गया है, ठीक है। अब ये नेचुरली जो अफेक्टेड पॉपुलेशन हैं उनके लिए बहुत ज्यादा क्रिटिकल है। अक्सर प्रोजेक्ट्स ये फॉरेस्ट एरियाज के अंदर में आते हैं और अफेक्टेड पॉपुलेशन ये फॉरेस्ट ड्वेलर्स या इनके तरीके के वीकर सेक्शंस होते हैं। इन तक एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी नहीं होता जिसकी वजह से वक्त पर ये अपनी बात अपना रिप्रेजेंटेशन इस
असेसमेंट के बारे में नहीं कर पाएंगे। इसलिए वक्त को कम करना ये प्रोग्रेसिव स्टेप नहीं है, ये एक तरीके से रिग्रेसिव स्टेप है। ये दूसरा प्रॉब्लम हो गया रिगार्डिंग द टाइम ड्यूरेशन। थर्ड, मॉनिटरिंग रिक्वायरमेंट्स हैव बीन स्लैकेंड। पहले जो मॉनिटरिंग की फ्रीक्वेंसी हुआ करती थी रिगार्डिंग द प्रोजेक्ट्स एवरी सिक्स मंथ्स, उसको अब चेंज करके एनुअली कर दिया गया है। ठीक है, वन ईयर इज अ लॉन्ग टाइम जिसमें अ लॉट ऑफ थिंग्स कैन गो हेवायर। सो द राइटर वॉन्ट्स टू से दैट रिडक्शन इन दिस टाइम ड्यूरेशन इज द थर्ड प्रॉब्लम रिगार्डिंग दिस नोटिफिकेशन। ठीक है, इसके साथ साथ एक्सटेंडेड वैलिडिटी पीरियड्स कुछ सेक्टर्स में दे दिए गए हैं। मतलब एक बार आपको वैलिडिटी मिल जाती है असेसमेंट के जरिए से तो वो कुछ पीरियड के लिए वैलिड होती है, उस पीरियड को भी कुछ क्रिटिकल सेक्टर्स में एक्सटेंड कर दिया गया है जैसे कि माइनिंग। और नेचुरली इन दोनों चीजों की वजह से मॉनिटरिंग जो है वो वीक हो जाएगी और उसकी वजह से इफेक्टिवली ध्यान नहीं दिया जाएगा प्रोजेक्ट्स पर, विच कैन अगेन कॉज डैमेज टू एनवायरमेंट। फोर्थ प्रॉब्लम, डाउनग्रेडिंग ऑफ इंडस्ट्रीज। पहले जो इंडस्ट्रीज फुल असेसमेंट रिक्वायर करती थी, अब उनमें से कई सारी इंडस्ट्रीज को डाउनग्रेड कर दिया गया है। मतलब ये कि अब उन इंडस्ट्रीज की केस के अंदर में उतना स्ट्रिंजेंट असेसमेंट की जरूरत नहीं है, ये नोटिफिकेशन कहता है। इसमें सबसे बड़ा एग्जाम्पल है कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री। कंस्ट्रक्शन के प्रोजेक्ट्स के लिए जो सिर्फ बड़े प्रोजेक्ट्स होंगे उसमें फुल स्क्रूटिनी होगी, बाकी छोटे प्रोजेक्ट्स के लिए फुल स्क्रूटिनी की जरूरत नहीं है, इज व्हाट द राइटर वांट्स टू टेल अस। सो दिस इज द फोर्थ इशू, डाउनग्रेडिंग ऑफ इंडस्ट्रीज। ठीक है, नाउ देयर इज अनदर न्यू कैटेगरी दैट हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड कॉल्ड एज अदर स्ट्रेटेजिक कंसिडरेशंस। डिफेंस और नेशनल सिक्योरिटी के रिलेटेड जो इंस्टॉलमेंट्स होती है, इंस्टॉलेशंस होती है, उस केस के अंदर में लीवे जो है वो दिया गया है एनवायरमेंट के मामले में। डिफेंस और नेशनल सिक्योरिटी नेचुरली पैरामाउंट है और इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डिफेंस और नेशनल सिक्योरिटी के अलावा एक और नई कैटेगरी क्रिएट कर दी गई है इस नोटिफिकेशन में। ये कैटेगरी है अदर स्ट्रेटेजिक कंसिडरेशंस। तो जो प्रोजेक्ट्स इस अदर स्ट्रेटेजिक कंसिडरेशंस में आएंगे जिसकी डेफिनेशन क्लियर नहीं है, उनकी केस में भी सिमिलर काइंड ऑफ प्रोटेक्शन जो है उनको दिया जाएगा जैसे कि डिफेंस और सिक्योरिटी के केस में है। अब ये वेगनेस जो है फिर काफी ज्यादा लैटिट्यूड दे देता है सरकार को कि वो बहुत सारे दूसरे भी और एलाइड प्रोजेक्ट्स को इस कैटेगरी में कंसिडर करें और एनवायरमेंट को एक तरीके से बाईपास करें, ये राइटर आर्ग्यू करना चाह रहे हैं। देन दिस इज एंटी डेमोक्रेटिक इन नेचर। बिकॉज पब्लिक कंसल्टेशन हैज बीन कॉम्प्रोमाइज, तो इस तरीके से ये डेमोक्रेसी के खिलाफ जाता है। डेमोक्रेसी डिमांड करती है नेचुरली कि हम पब्लिक पार्टिसिपेशन बढ़ाएं, ज्यादा से ज्यादा लोगों को मौका दें कि वो अपनी बात रखें, लेकिन यहाँ पर मैं थोड़ा सा उसका रिवर्स होता हुआ हमको दिख रहा है, बाय रिड्यूसिंग द अपॉर्चुनिटी ऑफ द अफेक्टेड कम्युनिटी टू पार्टिसिपेट इन इट। ठीक है, तो ये है पांच या छह इस नए नोटिफिकेशन की लिमिटेशंस। इसके बाद राइटर जो है वो गवर्नमेंट के अप्रोच को थोड़ा सा क्रिटिकली एनालाइज करते हैं और वो कहते हैं कि गवर्नमेंट्स की केस में जनरली ये देखा जाता है कि एनवायरनमेंट का जो रेगुलेशन है इसको इम्पेडिमेंट के तौर पे सरकारें अक्सर देखती हैं। मतलब ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में ये रुकावट है, रोड़ा है, मुश्किल है, इस तरीके से एनवायरमेंटल रेगुलेशंस को देखा जाता है और ये अप्रोच सही नहीं है। ठीक है, हाल ही में राइटर इसका एक एग्जाम्पल देते हुए बताते हैं कि पैंडेमिक के लॉकडाउन के दौरान में भी जहां पर इतने सारे चैलेंजेस से इकोनॉमी और बाकी पूरा देश गुजर रहा था, उस वक्त में भी MOEF मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट ने काफी स्विफ्टली बहुत सारे पब्लिक हियरिंग्स कराए और प्रोजेक्ट्स को जो है वो उन्होंने आगे बढ़ाया है। ठीक है, मिनिस्टर फॉर एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट और मिनिस्टर फॉर हैवी इंडस्ट्रीज एंड पब्लिक एंटरप्राइज, भारत में ये दोनों ही मिनिस्टर्स एक ही हैं। राइटर कहते हैं कि ये दोनों मिनिस्ट्रीज का जो नेचर है वो थोड़ा सा एक दूसरे से अलग है और इस वजह से दोनों पर्सपेक्टिव्स से सोचना और काम करने की जरूरत है, लेकिन जब दोनों ही मिनिस्ट्रीज में एक ही व्यक्ति अगर होगा तो उस केस में
किसी एक साइड को जो है वो ज्यादा नेचुरली वहां पर इंक्लिनेशन बनेगा और राइटर कह रहे हैं कि ये फिलहाल में एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हमको नजर आता है। ये तीन पॉइंट्स ऑफ क्रिटिसिज्म राइटर सरकार की अप्रोच पर हमको बताते हैं। ये था एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट का आर्टिकल। अब दोस्तों आगे चलते हैं हम और H1B वीजा के रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स देखते हैं। ये जो मेरा सीक्वेंस होता है दोस्तों आर्टिकल्स का, उसमें मैं जो ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं उनको पहले लेने की कोशिश कर रहा हूँ और उसके साथ साथ ऐसे आर्टिकल्स, ऐसे इश्यूज जिन पर मल्टीपल आर्टिकल्स आए हैं पूरे हफ्ते 10 दिन में, उनको क्लब करके आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ सो दैट वो ज्यादा लॉजिकल फ्लो के अंदर में इवॉल्व हो। कोशिश ये है कि ओवरलैपिंग जो पॉइंट्स हैं उनको हम जो है वो अवॉइड करें और जो सिर्फ नए फ्रेश पर्सपेक्टिव्स हैं सब्सिक्वेंट आर्टिकल्स में, हम सिर्फ वही पर्सपेक्टिव्स को नोट्स में इंक्लूड करें। चलिए आज अब हम बात करते हैं H1B आर्टिकल्स की। पहला आर्टिकल है इस पे डाउनिंग द शटर। बैकग्राउंड क्या है इस चीज का, आप जानते हैं दोस्तों ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने डिसीजन लिया है कि वो नॉन इमिग्रेंट इमिग्रेशन जो वीजाज हैं, नॉन इमिग्रेशन वीजाज, इसको साल के एंड तक रोक देंगे। ठीक है, अप्रैल में 2 महीने की रोक इस नॉन इमिग्रेशन वीजाज के ऊपर में ऑलरेडी ट्रंप ने लगा दी थी, वो पीरियड अब जून में कंप्लीट हो गया और इसके चलते अब इसको और एक्सटेंड कर दिया गया है साल के एंड तक। इसके पीछे रैशनल क्या है, व्हाई डज ट्रंप डज व्हाट ही डू। पहले तो ये थोड़ा सा ट्रंप साहब की बात को समझना मुश्किल ही होता है, लेकिन बहरहाल व्हाट हिज रैशनल इज वी ट्राई टू अंडरस्टैंड। सबसे पहले अमेरिकन जॉब्स, अमेरिका में ये डिबेट जो है वो डोमिनेट कर रहा है अभी कि अमेरिकन जॉब्स इमिग्रेंट वर्कर्स ले रहे हैं और ऐसे दौर में जहां अमेरिका में खुद अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा बढ़ गई है, रीसेंट फिगर्स के हिसाब से 13.3%, और ये बहुत बड़ा फिगर है दोस्तों, 13.3% इतनी अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो US के अंदर में है। खास तौर पर 20 मिलियन US वर्कर्स, मतलब US के सिटीजन्स, 20 मिलियन विच मीन्स 2 करोड़ US citizens have lost jobs in those industries which are looking for H1B and L workers, मतलब H1B visa और L visa, इस पर workers जो बुला रही हैं industries, वहीं से 20 मिलियन workers lay off हुए हैं। तो अगर इतने workers America में available हैं तो फिर H1B और L को क्यों preference दी जाए, ये ट्रंप का और वहां की थोड़ी सी नेटिविस्ट पॉलिटिक्स का सवाल है। इसके साथ साथ ऑफकोर्स जैसा आप जानते हैं कि ये साल जो है वो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है, नवंबर में इलेक्शन होना है और ट्रंप साहब की अमेरिका फर्स्ट उनकी कैंपेन का मुद्दा जो है वो पिछले इलेक्शन से ही रहा है और उनकी पॉलिसी में भी उस चीज को उन्होंने इंक्लूड किया है, ये भी चीज उसके अंदर में डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। अब इसमें सवाल पैदा होता है कि कौन कौन से वीजाज इसमें अफेक्ट होंगे। सबसे पहला वीजा है H1B वीजा। H1B वीजा जो है दोस्तों ये स्पेशलिटी ऑक्यूपेशंस के लिए दिया जाता है, ऐसे लोग जिनके पास में मास्टर्स या उसके इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन है, मतलब अमेरिकन स्टैंडर्ड्स के हिसाब से मास्टर्स या उसके इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन है, वो लोग H1B वीजा के ऊपर अमेरिका जा सकते हैं। H1B वीजा के लिए आपकी कंपनी आपके लिए अप्लाई करती है, याद रखना है आपको कि आप खुद नहीं अप्लाई कर सकते, आपका जो एम्प्लॉयर है वो आपके लिए अप्लाई करता है H1B वीजा में, और H1B वीजा के लॉटरी में फिर सिलेक्शंस जो है वो की जाती है। ठीक है, H1B वीजास का सबसे ज्यादा फायदा भारत को हुआ है। 90s से हम देख रहे हैं कि तकरीबन 70% जो H1B वीजास निकल कर आती है हर साल, और जनरली अराउंड 85,000 के आसपास में ये वीजाज होती हैं, उनमें से 70% वीजाज ये इंडियंस ले जाते हैं। ठीक है, इसके पीछे रीजन क्या है, नंबर वन IT बूम के चलते बहुत सारे इंडियंस और इंडियन कंपनीज नेचुरली अमेरिकन मार्केट्स को जो है वो टैप कर रहे हैं, और उसके साथ साथ लास्ट 20-30 ईयर्स में हमारे देश के अंदर में एक IT रेवोल्यूशन आया है जिसकी वजह से बहुत बड़े स्केल पर इंजीनियर ग्रेजुएट्स जो एलिजिबल है H1B वीजा के लिए वो मार्केट में आए हैं। हमारा पूल बड़ा है तो नेचुरली हमारा एप्लीकेंट साइज भी बड़ा होता है, और एप्लीकेंट साइज बड़ा होता है तो नेचुरली लॉटरी में
प्रोबेबिलिटी वी जो है वो भारतीयों की ज्यादा होने की ऑटोमेटिकली बनती है। इसके चलते वी डोमिनेट H1B वीजास। इसके साथ दूसरा टाइप का वीजा होता है H4, जो कि H1B के डिपेंडेंट्स के लिए होता है, उनकी फैमिली मेंबर्स के लिए होता है। L1, ये सारे प्रीलिम्स के फैक्ट्स हैं। L1 इज फॉर इंट्रा कंपनी ट्रांसफर। H2B ये सीजनल वर्कर्स के लिए होता है, जो कि हॉस्पिटैलिटी और लैंडस्केपिंग इंडस्ट्री में काम करते हैं, खासतौर पे मेक्सिको और दूसरे साउथ अमेरिकन जो कंट्रीज हैं वहां से H2B वीजा की काफी डिमांड होती है, क्योंकि सीजनल तौर पे पर्टिकुलर सीजंस के अंदर में इंडस्ट्री में आकर के काम करते हैं और फिर अपने वापस अपने देश चले जाते हैं। J1 वीजास ये स्टूडेंट्स के लिए होते हैं जो वर्क स्टडी समर प्रोग्राम्स में कुछ काम करना चाहते हैं, तो फिर वो J1 के अंदर में वो अप्लाई कर सकते हैं। ट्रंप की इस डिसीजन को खुद US की जो बिजनेस लॉबी है उसने अपोज किया है, उसको क्रिटिसाइज किया है, लेकिन अब नेचुरली इलेक्शन ईयर है और डिसीजन हो चुका है, तो एटलीस्ट ईयर एंड तक इसमें कुछ रिव्यू होगा, ये जरा मुश्किल ही लगता है। हाउ दिस विल अफेक्ट इंडियंस, ये एक और दूसरा इसी के ऊपर में आया हुआ पीस इंडियन एक्सप्रेस एक्सप्लेन पेज से हमने इसको लिया है। व्हाट आर दी H1B वीजा, अब यहाँ पर थोड़ी सी और कंसेप्ट हम समझते हैं। H1B वीजा की बेसिक कंसेप्ट ये है दोस्तों कि US के अंदर में जिन स्पेशलाइज्ड कामों के लिए हाईली ट्रेन्ड और एजुकेटेड मैन पावर नहीं है, ऐसे जॉब्स के लिए US ने H1B वीजास अलाउ किए हैं। जब कंपनीज अप्लाई करती हैं H1B वीजा के लिए अपने एम्प्लॉई को ऑन साइट भेजने के लिए, तो उनको ये सर्टिफाई करना होता है कि इस काम के लिए हमें US के अंदर में इक्विवेलेंट नॉलेज स्किल्स वाला बंदा नहीं मिला, ठीक है। दैट इज वाई वी आर गोइंग फॉर पर्सन फ्रॉम आउटसाइड एंड दैट्स वाई H1B वीजा एप्लीकेशन फॉर हिम। दिस इज नेचुरली अ ग्रेट यू कैन से अपॉर्चुनिटी फॉर टेक्नोक्रेट और टेक्नोलॉजी बेस्ड इंडस्ट्रीज, IT पर्टिकुलरली। IT इंडस्ट्रीज के लिए जिन्होंने भारत की सर्विसेज एक्सपोर्ट में बहुत बड़ा रोल प्ले किया है, US का मार्केट सबसे इंपॉर्टेंट है। US की मार्केट में ऑन साइट अपने इंजीनियर्स भारत से या दूसरे भी और कंट्रीज से जब जाते हैं तो कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन उनका सब्सटेंशियली कम हो जाता है, ठीक है। अमेरिकन बंदे को आप अगर वहां पर अपॉइंट करते हैं तो उस केस में द आउटगो पेमेंट्स आर वेरी ह्यूज। द पर्सन इज एन अमेरिकन सिटीजन लिविंग ओवर देयर, देन यू हैव टू पे हिम बाय अमेरिकन स्टैंडर्ड्स, व्हिच ऑफ कोर्स देन बिकम्स नॉट प्रॉफिटेबल फॉर IT कंपनीज। तो इस वजह से भी H1B वीजास एक पॉपुलर ऑप्शन रहे हैं। अभी हाल फिलहाल में 85,000 हर साल ये वीजास निकलते हैं, जिसमें 65,000 हाईली स्किल्ड वर्कर्स के लिए होते हैं, मतलब जिन्होंने मास्टर्स या इक्विवेलेंट लेवल की एजुकेशन ले रखी है। इसमें एंट्री लेवल का बंदा भी आ सकता है, जरूरी नहीं है कि वो बहुत एक्सपीरियंस्ड हो। इसके अलावा 20,000 वीजास रिजर्व होते हैं ऐसे लोगों के लिए जिन्होंने हायर एजुकेशन किसी US यूनिवर्सिटी से परस्यू किया है। ये एक कॉन्शियस पॉलिसी है अमेरिकन एजुकेटेड या अमेरिकन यूनिवर्सिटीज एजुकेटेड यूथ को अपॉर्चुनिटी देने के लिए। इसका डबल बेनिफिट होता है, इसके चलते स्टूडेंट्स अमेरिकन यूनिवर्सिटीज में पढ़ने के लिए जाते हैं, खासतौर पर आपने देखा होगा MS करने के लिए भारत में बहुत ज्यादा क्रेज है। उसकी एक वजह ये भी है कि ये 20,000 वीजाज एलोकेटेड होते हैं ऐसे ही स्टूडेंट्स के लिए। L1 visas allows companies to transfer skilled workers to US for a period of 7 years. क्योंकि इसका validity जो है वो substantial है, इस वजह से intra-company transfers में L1 visas use किए जाते हैं। Why is the H1B visa criticized in US? Obvious reason है because of loss of jobs as they perceive it. Domestic workers की जगह migrant workers को ये jobs जा रही हैं और इसकी वजह से economy पर भी impact के हिसाब से हो रहा है। अब बात करते हैं इसका IT इंडस्ट्री पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। जैसा हमने देखा था कि ये IT इंडस्ट्री के लिए बहुत ही सिग्निफिकेंट अपॉर्चुनिटी होती है, लायंस शेयर जो है वो H1B वीजा का IT कंपनीज और खास तौर पे भारत की IT कंपनीज ले जाती हैं। इस वजह से इन नॉर्म्स की वजह से डेफिनेटली IT इंडस्ट्रीज को अफेक्ट होगा। सुंदर पिचाई और भी बहुत सारे अमेरिका के जो टॉप नॉट CEOs हैं, इन्होंने इस मूव को क्रिटिसाइज किया है बिकॉज इट अफेक्ट्स देम। इलॉन मस्क जैसा व्यक्ति जो खुद एक इमिग्रेंट है अमेरिका में, ही हैज आउटस्पोकनली
told about why this policy is wrong. The new norms dictate that H-1B allocation will no longer be based on lottery system. अब तक दोस्तों ये होता था कि H-1B visas के अंदर में straight away 65,000 visas के लिए lottery होती थी और उसमें से allocations किए जाते थे, ठीक है? लेकिन अब अगली बार जब ये system implement होगा तो Donald Trump ने इस system को tweak किया है. Tweak ऐसा है कि पहली lottery जब होगी तो उसमें जो 20,000 US educated students हैं उनके लिए लॉटरी चलेगी और उसमें से 20,000 वीजास एलोकेट होंगे, ठीक है? ये पहला स्टेप होगा. इसके बाद में जो लोगों ने इस कैटेगरी में मतलब यूएस यूनिवर्सिटीज एजुकेटेड यूथ जो है जो 20,000 में सिलेक्ट नहीं हो पाए उन लोगों को फिर से H-1B के लिए एलिजिबल बनाया जाएगा. पहले क्या होता था कि दोनों कैटेगरीज कंप्लीटली डिफरेंट हुआ करती थी, बट डोनाल्ड ट्रंप हैज चेंज दैट नाउ एंड दीज पीपल हु आर educated in USA, done their masters over there, those will be eligible for the again second round in H-1B category, okay? In the 65,000 visas that remain. So, इससे क्या होगा? Likelihood of students educated in US getting H-1B will increase manifold, okay? और इसकी वजह से फिर बाकी भारत और दूसरे देशों में educated जो youth है उसकी opportunity कम होगी. इन चीजों को ध्यान में रखते हुए रिसेंटली आईटी कंपनीज ने भी इस चीज की कोशिश की है कि वो अमेरिका से जो है वो ज्यादा एम्प्लॉयज ये सिलेक्ट करें. 50% के आसपास में अब आईटी कंपनीज कहती हैं कि वो लोकल ही एम्प्लॉयज को सिलेक्ट करते हैं, लेकिन रिमेनिंग 50% देन कम्स फ्रॉम इंडिया और अदर रिस्पेक्टिव कंट्रीज. सो स्टिल इट इज डेफिनेटली गोइंग टू हैव एन इम्पैक्ट ऑन इंडियाज आईटी इंडस्ट्री. ओके, next impact will be it will make it difficult to send entry level engineers on site because of this tweak in process. Sending entry level engineers on site will become difficult because probability of selection of US educated engineers will be higher. This will naturally impact all the technological giants in USA like Google, Facebook, Apple, and no wonder they have actually spoken out against this. Ab iske baad agle ek article mein ek thoda sa ek perspective se डिफरेंट था, मैं बस वो यहां पर मैं ऐड आपको कर देना चाहता हूं एक ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग के लिए. यूएसए में पहले इमिग्रेंट नॉन इमिग्रेंट जो वीजास थे ये H-1B की तरह नहीं थे, सिस्टम काफी डिफरेंट था. ये जो सिस्टम है H-1B वीजास का ये 1965 के एक्ट से आया है, नेशनैलिटी एंड इमिग्रेशन एक्ट ऑफ 1965. दिस हैज इंट्रोड्यूस्ड दिस न्यू सिस्टम. इससे पहले जो सिस्टम था उसमें काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस थे भारत और दूसरे एशियन देशों से आने वाले लोगों पर ताकि वो कंट्रोल रह सके, कैप रह सके इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ पीपल्स हु आर कमिंग फ्रॉम दीज नेशनलिटीज. इनकी जगह पर जो नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप के देश हैं, फ्रांस, बेल्जियम, नेदरलैंड, सो ऑन एंड सो फोर्थ, इन देशों से आने वाले लोगों को प्रेफरेंस दिया जाता था. इस नए लॉ ने पुराना जो सिस्टम था कोटाज वाला इसको चेंज कर दिया और अब नया सिस्टम 1965 के बाद से जो आया है वो रेशियली ब्लाइंड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है. रेशियली ब्लाइंड मतलब क्या? रेशियली ब्लाइंड मतलब सारे के सारे वीजास की लॉटरी एक साथ में की जाती है, उसमें फिर कंट्री वाइज कोई सब कैटेगरी या कैप नहीं होता, ठीक है? इससे क्या हो जाएगा, सिस्टम फेयर और ट्रांसपेरेंट हो जाएगा. जिसका भी लॉटरी वहां पर में सिलेक्ट होगा उसको अमेरिका में नॉन इमिग्रेंट वीजा के तौर पर जाने का मौका मिलेगा, ठीक है? पहले की सिस्टम थी दैट देयर वर कैप्स बेस्ड ऑन कंट्रीज और उस कैप्स के अंदर में नॉर्थ वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज को प्रेफरेंस दिया जाता था एंड इंडिया एंड अदर एशियन कंट्रीज हैड वेरी स्मॉल यू कैन से अपॉर्चुनिटीज. दिस न्यू सिस्टम चेंज्ड इट. ये क्यों चेंज किया अमेरिका ने, ये एक इंटरेस्टिंग डायमेंशन है. 1960s में जैसा आप जानते हैं यूएस में सिविल राइट्स मूवमेंट्स चल रही थी और इस सिविल राइट्स मूवमेंट के अंदर में 1963 में एक निर्णायक मौका आया जहां पर में सिविल राइट्स एक्ट पास हुआ. पूरी दुनिया में अमेरिका पर क्रिटिसिज्म हो रहा था कि दुनिया को ह्यूमन राइट्स डेमोक्रेसी सिखाने वाले देश में खुद जो है वो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन है, ठीक है? और ये पुरानी जो पॉलिसी थी ये एक्ट आने से पहले वाली वो भी उसी रेशियल डिस्क्रिमिनेशन को दिखाती थी कि अमेरिका नॉर्थ वेस्ट यूरोप को प्रायोरिटी देता है विज़वी अदर nationalities which are of course not
वाइट रेसेस। ठीक है, अब इस इमेज से बाहर निकलने के लिए अमेरिका ने ये नया एक्ट पास किया विच मेड द सिस्टम ऑफ वीजाज मच मोर एक्सेसिबल अक्रॉस द वर्ल्ड। ठीक है, इसके साथ साथ दूसरा एक और फैक्टर था कोल्ड वॉर का। कोल्ड वॉर में 60s के डेकेड में यूएसएसआर वाज गोइंग क्वाइट स्ट्रॉन्ग। ठीक है, बोथ वर वाइंग टू इंक्रीज देयर इन्फ्लुएंस अक्रॉस द वर्ल्ड, और उस कंटेक्स्ट के अंदर में अमेरिका अपना ये सॉफ्ट पावर यूज करके दूसरे देशों में अपना इन्फ्लुएंस इंक्रीज करना चाहता था, और उसके चलते भी ये पॉलिसी इंट्रोड्यूस हुई या इंप्लीमेंट हुई। ठीक है, लेकिन ये पॉलिसी इंप्लीमेंट करने के बाद अर्ली 2000 से राइटर हमको बताते हैं कि इसके बारे में जो है वो क्रिटिसिज्म शुरू हो गया। ठीक है, इस पॉलिसी के चलते अमेरिका में जो होने वाला इमिग्रेशन था 65 से पहले और 65 के बाद में, इसमें ट्रेमेंडस चेंज दिखाई दिया। ऑब्वियस बात है, पहले यूरोपियन देशों को ही ज्यादा मौका मिल रहा था, तो वाइट रेसेस वाले लोग ही अमेरिका में ज्यादा नॉन इमिग्रेंट वीजा पर जा रहे थे। बट आफ्टर दिस सिस्टम नेचुरली इट ओपन्ड अप एंड अलॉट मेनी एशियंस एंड अदर पीपल ऑल्सो वर एंडिंग अप इन यूएसए। सो दिस चेंज द नेचर ऑफ इमिग्रेशन। दिस नेचुरली इम्पैक्टेड द डेमोग्राफी ऑफ यूएसए। यूएसए की डेमोग्राफी इट वेंट ऑन बिकमिंग मोर एंड मोर वेरिड एंड डाइवर्स, और इन ट्रू सेंस जिसको हम मेल्टिंग पॉट ऑफ रेसेस कहते हैं अमेरिका को, वो अमेरिका उसके बाद में ही इमर्ज होने लगा। बट ऑफकोर्स जैसा जब भी ऐसा होता है तो एक नेटिविस्ट या सन्स ऑफ द सॉइल इशू जो है वो हमेशा रेज होता है, और अर्ली 2000 से ही इस पॉलिसी के खिलाफ में क्रिटिसिज्म होता हुआ हमको दिख रहा है। ठीक है, खास तौर पे इसके अंदर में जो फैमिली रीयूनिफिकेशन वाला जो फंडा है, मतलब H-1B पे गया हुआ जो बंदा है उसको अपनी फैमिली भी यूएस में ले जाने का अधिकार होता है, और फिर काफी साल रहने के बाद में फिर वो लोग ग्रीन कार्ड के लिए भी एलिजिबल हो जाते हैं। मेनी ऑफ देम वांट टू बिकम सिटीजंस आल्सो। इस पर काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म हुआ। जब ये पॉलिसी बनी थी तो ऐसा लगा नहीं था कि ये इतना बड़ा इम्पैक्ट अमेरिका की डेमोग्राफी पर करेगी, लेकिन आज 2/3 इमिग्रेशन जो अमेरिका में हो रहा है वो इस फैमिली रीयूनिफिकेशन की वजह से हो रहा है, और इस वजह से यूएस की डेमोग्राफी चेंज हुई है, और इसके चलते अमेरिका में खासतौर पर जो वाइट सेक्शंस हैं उनके अंदर में इस पॉलिसी के खिलाफ में रिजेंटमेंट है, एंड दैट इज व्हाई ट्रंप इज केटरिंग टू दैट यू कैन से अंडरलाइन करंट। तो ये थोड़ा सा बैकग्राउंड था रिगार्डिंग H-1B वीजास। अब हम नेक्स्ट सीरीज ऑफ आर्टिकल्स पर चलते हैं जो कि टॉर्चर इस रिलेटेड है। जैसा आप जानते हैं दोस्तों कि तमिलनाडु में एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट केस सामने आई, जहां पर एक फादर सन डुओ, इनको पुलिस ने हिरासत में लिया, नॉन बेलेबल चार्जेस लगाई, पुलिस रिमांड और कस्टडी उनकी ली, और एलिजली उनको जो है वो बहुत ब्रूटली टॉर्चर किया गया। एब्सोल्युटली अनस्पीकेबल काइंड ऑफ एट्रोसिटीज कमिट हुई है एज पर रिपोर्ट्स इन मीडिया, और उसमें वो दोनों की डेथ हो गई। क्राइम क्या था इनका? क्राइम बस इतना था कि लॉकडाउन के दौर में इन्होंने अपना दुकान जो है वो रात में 8 बजे तक खुला रखा था, लॉकडाउन की नॉर्म्स को वायलेट किया था। ठीक है, इसके बावजूद जिस किस्म के सेक्शंस उनके ऊपर में लगाए गए वो सेक्शंस टोटली उनके इस क्राइम से डिसप्रोपोर्शनेट थे, और जो कस्टडी उनको दी गई पुलिस कस्टडी वो भी जुडिशियल सेंस के अंदर में मैंडेटेड नहीं थी। ठीक है, बहरहाल ये एक केस है, लेकिन भारत में अनफॉर्चुनेटली इस किस्म के केसेस आए दिन हमारे सामने आते रहते हैं। कुछ का मीडिया में काफी जिक्र तस्किरा होता है, और कुछ जो है वो बिल्कुल ही दबकर रह जाते हैं और हमको कभी पता भी नहीं चलता। कहते हैं कि हर रोज डेटा है, ये न्यूज़पेपर्स में पब्लिश हुआ डेटा है, कि हर रोज 5 कस्टोडियल डेथ्स टेक प्लेस इन इंडिया। एक वेलफेयर स्टेट लिबरल डेमोक्रेसी में अगर 5 लोगों की रोज मौत हो रही है स्टेट की कस्टडी में, ठीक है, तो ये बहुत ही गंभीर बात है, इसके ऊपर में सोचने की जरूरत है। तो आइए समझने की कोशिश करते हैं कि इस पर भारत ने अब तक क्या किया है और इसमें और क्या करने की जरूरत है। इस सिलसिले में पहला आर्टिकल है गार्डिंग द गार्डियंस। ये आर्टिकल बड़ा अच्छा है। सीनियर एडवोकेट और MP अभिषेक मनु सिंघवी ने ये आर्टिकल लिखा है, और एक पर्टिकुलर केस
जो कि एक लैंडमार्क केस है टॉर्चर रिलेटेड, बीके बासु केस, इसमें ये कोर्ट के अमिकस क्यूरे रहे हैं। अमिकस क्यूरे एक कंसेप्ट है दोस्तों, जिसका मतलब होता है फ्रेंड ऑफ द कोर्ट। जहां कोर्ट को किसी एरिया के एक्सपर्टीज या एक्सपर्ट हेल्प की जरूरत होती है, तो वो उस फील्ड के एक्सपर्ट्स को एडवाइस के लिए रिक्वेस्ट करती है, और फिर ऐसे लोग जो अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं कोर्ट को, उनको अमिकस क्यूरे कहा जाता है। तो राइटर डीके बासु केस के अंदर में कहते हैं कि वो अमिकस क्यूरे थे, और इस केस में, इस लैंडमार्क केस में सफिशिएंट गाइडलाइंस दी गई हैं, जिसके जरिए से कस्टोडियल टॉर्चर को भारत में रोका जा सकता है। लेकिन दिक्कत वही आ जाती है कि हमारे यहाँ प्रॉब्लम या लिमिटेशन हमेशा इम्प्लीमेंटेशन का होता है। कस्टोडियल टॉर्चर के केस में खासतौर पर दोस्तों राइटर बताते हैं कि टॉर्चर जो है वो इलीगल कस्टडी में पहले किया जाता है, ठीक है। इंसान जो भी अक्यूज्ड है उसको इलीगली उसको उठाया जाता है और फिर उसको टॉर्चर किया जाता है, और खुद टॉर्चर करने के बाद में फिर उसकी अरेस्ट जो है वो ऑफिशियली रिपोर्ट की जाती है। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि जहां से अरेस्ट ऑफिशियली रिपोर्ट होती है, फिर उसके आगे से काफी सारे लीगल सेफगार्ड्स उस व्यक्ति को एक्सेसिबल हो जाते हैं। उसमें भी लिमिटेशंस हैं, लेकिन बहरहाल एटलीस्ट टेक्निकली कुछ सेफगार्ड्स उसको मिलती हैं। इसके चलते पहले ही उसको टॉर्चर करके बाद में अरेस्ट बताई जाती है। अब इस चीज को किस तरीके से डील किया जाए, इसके लिए डीके बासु केस जो है वो बहुत ही सिग्निफिकेंट है। दोस्तों केस लॉज आपके पेपर टू के लिए खास तौर पे बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर टू में अगर आपको अच्छे मार्क्स स्कोर करना है तो अच्छे केस लॉज आपको प्रिपेयर करके रखना होगा। केस लॉ का मतलब क्या होता है? जो सुप्रीम कोर्ट की या हाई कोर्ट्स की जजमेंट होती है, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट डायरेक्टिव्स दिए गए हैं, कोई लैंडमार्क जजमेंट है, तो उसके कुछ बेसिक पॉइंट्स हमको पता होना चाहिए, और ये पॉइंट्स फिर काफी वेट आपके आंसर्स में ऐड करते हैं, ठीक है। तो ऐसी ही एक बहुत इंपॉर्टेंट केस इस मुद्दे पर डीके बासु केस, इस केस को हम देखते हैं इस आर्टिकल में। डीके बासु केस में सुप्रीम कोर्ट ने कस्टोडियल डेथ्स और टॉर्चर इस चीज को बहुत होलिस्टिकली डील किया है, ठीक है। ये एक PIL में कन्वर्ट हुई थी केस, एक रिटर्न एप्लीकेशन आया था, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन इसको बनाया गया उस एप्लीकेशन को। कोर्ट्स अगर चाहे तो सिर्फ एक आपने अगर पोस्टकार्ड पे भी अगर आपने लिख करके सुप्रीम कोर्ट को भेज दिया कोई ग्रीवांस, और सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि इस मुद्दे में दम है, ये लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट में इंपॉर्टेंट है, तो सुप्रीम कोर्ट चाहे तो उसको एक PIL में कन्वर्ट कर सकती है, और बहुत सारी केसेस में ऐसा हुआ भी है, ठीक है। डीके बासु केस उसी टाइप एक केस है। डीके बासु केस में सुप्रीम कोर्ट ने 1996, 2001 और 2015 इन तीन सालों में चार इंपॉर्टेंट जजमेंट्स दी, और इन चार जजमेंट्स में 20 इंपॉर्टेंट कमांडमेंट्स यानी डायरेक्टिव्स दिए ताकि कस्टोडियल डेथ्स और टॉर्चर्स को रोका जा सके, ठीक है। राइटर कहते हैं कि अगर इन कमांडमेंट्स को प्रॉपरली इंप्लीमेंट किया जाए तो कोई स्कोप ही नहीं है कि कहीं पर कोई टॉर्चर होगा या कोई कस्टोडियल डेथ होगी, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम है अगेन इम्प्लीमेंटेशन में बहुत सारे चैलेंजेस हमको फेस करने पड़ते हैं। इनमें से कुछ चैलेंजेस को राइटर ने हमको हाईलाइट करके दिया है। ये तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है दोस्तों। पहला चैलेंज, ब्रेकिंग इंट्रा डिपार्टमेंटल सॉलिडारिटी विद एरेंट पुलिसमैन। राइटर कह रहे हैं कि बहुत दफा जो टॉर्चर करने जिनके ऊपर में टॉर्चर का इल्जाम होता है, उनको सिस्टम जो है वो प्रोटेक्ट करता है, और ये प्रोटेक्शन जो है फिर वो जस्टिस के रास्ते में अड़चन या मुश्किल बन जाता है। सेकंड, एंश्योरिंग स्विफ्ट एंड इफेक्टिव डिपार्टमेंटल एक्शन। जिस किसी व्यक्ति ने टॉर्चर किया हुआ है उसके ऊपर में केस तो जहां चलेगी वो चलेगी, लेकिन डिपार्टमेंटल इंक्वायरी तो फास्ट की जा सकती है और डिपार्टमेंटल एक्शन लिया जा सकता है। लेकिन बहुत दफा गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स ऐसा नहीं करती और वो वेट करती है कोर्ट की जजमेंट्स का, ठीक है। इस वजह से न डिपार्टमेंटल एक्शन होता है और कोर्ट के अंदर में जो है वो फिर पेंडेंसी रिडल्ड हमारा सिस्टम आप जानते हैं। अगर डिपार्टमेंटल एक्शन भी अगर होता है तो इट विल सेंड अ चिलिंग मैसेज टू सच पीपल टू नॉट इंडल्ज इन टॉर्चर अगेन, बट दैट डज नॉट हैपन विद इन द डिपार्टमेंट। थर्ड इज क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन। क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन इफेक्टिवली जो है वो फास्ट पेस तरीके से ऐसे ऑफिसर्स के खिलाफ में नहीं किया जाता। अगेन उनका सिस्टम का पार्ट होना
एस्टेब्लिशमेंट का पार्ट होना एक तरीके से इंसुलेट हमको कर देता है, ठीक है। पुअर रेट्स ऑफ इनिशिएटिंग प्रोसिक्यूशन, अक्सर केसेस में प्रोसिक्यूशन इनिशिएट ही नहीं होता, मतलब उनके खिलाफ कोई लीगल कार्रवाई स्टार्ट ही नहीं की जाती, और अगर की भी जाए तो हम बहुत कम केसेस के अंदर में देखते हैं कि उनके ऊपर में कहीं पर कोई कन्विक्शन आया है, मतलब फाइनली कोर्ट के जरिए से गिल्टी प्रोनाउंस कर देना टॉर्चर के केसेस के अंदर में, इसके एग्जाम्पल्स जो है वो बिल्कुल ना के बराबर है। तो ये है तीन मेजर इश्यूज रिगार्डिंग कस्टोडियल टॉर्चर, बिल्कुल लीन तरीके से राइटर ने हमको ये बताए हैं। Then writer tells us the important commandments of D.K. Basu case. अब सारे ही important commandments दिए हैं, naturally आपको सारे ही याद नहीं रहेंगे, उसमें से कुछ important या कुछ गिने चुने भी अगर आप answers में reflect करते हैं तो भी वो sufficient है। क्या क्या ये commandments हैं? सबसे पहला, officials must carry name tags, हमेशा जो है वो name tag उनके ऊपर में सीने पर लगा होना चाहिए, full identification, name tag भी मिसलीडिंग ना हो, पूरे आइडेंटिफिकेशन के साथ में पूरा कंप्लीट नेम उसमें होना चाहिए। अगर कोई अरेस्ट होती है तो उस अरेस्ट का मेमो बनना चाहिए रिगार्डिंग ऑल द डिटेल्स, कब अरेस्ट हुई, कहाँ अरेस्ट हुई, किस वक्त अरेस्ट हुई, कौन कौन अरेस्ट करने के लिए था, ये सारी चीजें वो डिटेल्स में आएगी। और साथ ही बहुत इंपॉर्टेंटली उस व्यक्ति के फैमिली मेंबर का अटेस्टेशन चाहिए कि हाँ इस वक्त में इस जगह पर में इस हालात में ये अरेस्ट किया गया है, उसके फैमिली मेंबर, या अगर फैमिली मेंबर अवेलेबल नहीं है तो उस एरिया के किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति का अटेस्टेशन होना जरूरी है। अब ये देखिए ये क्यों इंपॉर्टेंट है, ताकि इलीगल कस्टडी ना ली जाए, जो हमने शुरुआत में देखा ना कि इलीगल कस्टडी ली जाती है और फिर टॉर्चर किया जाता है और बाद में अरेस्ट बताया जाता है, ठीक है, तो ये ना हो इसलिए ये डायरेक्टिव जरूरी है। देन अरेस्टेड पर्सन, अगर अरेस्ट हुई है तो इंटीमेशन देना चाहिए फैमिली मेंबर या फ्रेंड को, और साथ ही जो लीगल एड प्रोवाइड करती है ऐसी किसी ऑर्गेनाइजेशन को इस व्यक्ति के बारे में बताना चाहिए। अगेन ओवर हियर डिसअपीयरेंस नहीं होना चाहिए, फैमिली परेशान हो सकती है और उस व्यक्ति को वक्त पर हेल्प नहीं मिलेगी, ऐसा भी हो सकता है, इसलिए इंटीमेशन, मतलब अगर किसी को बाहर अरेस्ट कर दिया है, रास्ते में कहीं अरेस्ट कर दिया है, तो उसकी फैमिली या फ्रेंड को बताना जरूरी है, और साथ ही उस व्यक्ति को लीगल एड मिले इसलिए ऐसी किसी एनजीओ को, संस्था को इंटीमेट करना होगा। Arrested person has to be told about all of these principles. जैसे US में होता है ना Miranda warnings नाम की एक warning दी जाती है before the person is investigated. उसको clearly उसके rights बताए जाते हैं and he is told that you have the right to silence also. ये Miranda warnings हैं US की, जो कि Miranda case से आई थी। भारत में Supreme Court ने उसी तरीके से D.K. Basu cases के principles को उस एक्यूज को बताना कंपलसरी किया है। ये सारे जो डायरेक्टिव्स हैं इनका कंप्लायंस किया गया है, ये पुलिस रजिस्टर में मेंशन होना चाहिए। अक्यूज्ड व्यक्ति का रेगुलर मेडिकल एग्जामिनेशन होना चाहिए सो दैट ये पता लगाया जा सके कि उसको टॉर्चर नहीं किया जा रहा है, ठीक है। इसे एक बार सिर्फ किया मेडिकल एग्जामिनेशन तो नहीं चलेगा, रिपीटेटिवली उसका एग्जामिनेशन होना चाहिए। अगर कोई इसका ब्रीच करता है तो उस केस में वो डिपार्टमेंटल एक्शन का भी लायबल होगा और उसके साथ साथ में सुप्रीम कोर्ट का कंटेम्प्ट भी एप्लीकेबल हो जाएगा, बिकॉज दिस इज द सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टिव एंड नॉट फॉलोइंग इट इज कंटेम्प्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट जजमेंट। ऑल अदर एग्जिस्टिंग रेमेडीज, इसके अलावा और जो कोई भी एक्ट हैं, जो कोई भी लीगल रेमेडीज हैं, वो सब एक्स्ट्रा है इसके अलावा, ठीक है। इसके साथ साथ जहां कहीं भी सिविल मॉनिटरी डैमेज अक्यूज्ड क्लेम कर सकता है, अगर टॉर्चर हुआ है तो उस केस के अंदर में वो डैमेजेस क्लेम कर सकता है, वो भी अवेलेबल होगा ओवर एंड अबाउ ऑल ऑफ दिस। इसके बाद 2015 तक और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट डायरेक्टिव्स D.K. Basu केस में आई, जिसके अंदर में सुप्रीम कोर्ट ने कंप्लायंस रिपोर्ट्स मांगी सभी स्टेट्स से कि आप लोग D.K. Basu केस के रिकमेंडेशंस को या प्रिंसिपल्स को इंप्लीमेंट कर रहे हैं, स्टेट्स को उसकी रिपोर्ट देने के लिए कही गई। स्टेट्स को SHRC स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन स्टेट्स की जो बनी हुई थी उनसे कहा गया कि आप इसका कंप्लायंस हो, इस पर ध्यान दें। जहां SHRC नहीं है वहां चीफ जस्टिस ऑफ द स्टेट को ये काम दिया गया। स्टेट्स को ये भी बताया गया कि आपको ह्यूमन राइट्स कमीशन स्टेट लेवल वाली ये बनाना है एट दी अर्लीस्ट। जहां पर में कमीशन है लेकिन वेकेंसीज हैं उनको भरने के लिए कहा गया। इन शॉर्ट बहुत ज्यादा डिटेल्ड इंस्ट्रक्शंस D.K. Basu केस ने इस सिलसिले में दे रखे हैं।
कुछ और टेक्निकलिटीज भी हैं, जैसे सीसीटीवी कैमरास, हर पुलिस स्टेशन में सीसीटीवी कैमरास मैंडेटरी हैं, ठीक है। पुलिस स्टेशन के ऊपर में सरप्राइज चेक्स और इंस्पेक्शन किए जा सकते हैं टू इंश्योर कि वहां पर में कोई इस केस के प्रिंसिपल्स का वायलेशन नहीं हो रहा है, ठीक है। ये इतनी डिटेल्ड रिकमेंडेशन या आप ये कह सकते हैं डायरेक्टिव सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी ले आउट की है। इसमें एक और फैक्ट थोड़ा सा हमको नोट करके रखना बहुत जरूरी है, वो है लॉ कमीशन की 1985 की रिपोर्ट। लॉ कमीशन की इस रिपोर्ट ने कहा था कि इंडियन एविडेंस एक्ट में, ठीक है, सेक्शन 114B इसको हमको ऐड करना है, ठीक है। गौर से सुनिए इसको, सेक्शन 114B इंडियन एविडेंस एक्ट में ऐड करना है, जो क्या करेगा, ये एक रिबटेबल प्रिजम्पशन लगाएगा ऑफ कल्पेबिलिटी। मतलब अगर किसी पुलिस अथॉरिटी की कस्टडी में ये मालूम होता है कि अक्यूज की डेथ हुई है या उस पर टॉर्चर हुआ है, तो उस केस के अंदर में प्रिजम्पशन होगा कि ये पुलिस ने ही किया हुआ है, ठीक है। और फिर पुलिस को प्रूफ करना पड़ेगा कि नहीं, इसकी डेथ हमारी वजह से नहीं हुई, ये किसी नेचुरल कॉज से डेथ हुई या आपस में जो है वो प्रिजनर्स के फाइट की वजह से हुई, जो भी हुआ, ठीक है, ये पुलिस को प्रूफ करना पड़ेगा। दिस इज कॉल्ड एज रिबटेबल प्रिजम्पशन। मतलब हमने पहले ही अज्यूम कर लिया कि ये आपकी कस्टडी में हुआ है तो ये आपने किया है, नहीं तो आप उसको प्रूफ करिए, दैट इज रिबटेबल प्रिजम्पशन, सेक्शन 114B लॉ कमीशन की रिपोर्ट, ठीक है। ये इंट्रोड्यूस नहीं हुआ है अनफॉर्चुनेटली, ऑल्दो 2017 में इसके लिए जो है वो बिल लाया जा चुका है, ठीक है, लेकिन अभी भी इसको इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है। तो अब करें क्या, डायरेक्टिव्स तो बहुत क्लियर कट अवेलेबल है, ठीक है, इससे ज्यादा और कुछ बोलने की जरूरत नहीं है क्योंकि इतना इलैबोरेट सिस्टम सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया है। अब प्रॉब्लम है इम्प्लीमेंटेशन का, तो राइटर सजेशन देते हैं लास्ट में कि इंडिपेंडेंट और बैलेंस्ड सिविल सोसाइटी, इनकी निगरानी के अंदर में अंडर कोर्ट्स सुपरविजन डीके बासु केस के सारे जो प्रिंसिपल्स हैं, डायरेक्टिव्स हैं, उनका इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है या नहीं, ऐसे सिस्टम को हमको बनाना पड़ेगा। अगर हमने ऐसा सिस्टम बनाया जहां पर में इंडिपेंडेंट और बैलेंस सिविल सोसाइटी ये इस चीज पर ध्यान रख रही है कि ये प्रिंसिपल्स इम्प्लीमेंट हो रहे हैं, तो फिर उस केस के अंदर में हम उम्मीद रख सकते हैं कि कस्टोडियल टॉर्चर और डेथ जो है वो नहीं होगी, ठीक है। तो ये था पहला आर्टिकल इस सिलसिले में। अब हम अगला आर्टिकल देखते हैं, विच इज पुलिस रिफॉर्म्स एंड द क्रूशियल जुडिशियल एक्टर। ये आर्टिकल टॉर्चर के रिलेटेड ही है, कंटेक्स्ट हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए बहुत ज्यादा उसमें अब मैं नहीं जाता हूँ। राइटर ये बताते हैं कि टॉर्चर रिलेटेड जो भी काम हुआ है अब तक भारत में, वो भारत की कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स ने ही किया है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट्स, इन्होंने ही प्रोएक्टिवली स्टेप्स लिए हैं। और ये करते हुए दो चीजों पर फोकस या तवज्जो की गई। पहला है राइट टू लाइफ, अक्यूज्ड का राइट टू लाइफ, मतलब कस्टोडियल डेथ नहीं होना चाहिए, ठीक है, उसके साथ में टॉर्चर नहीं होना चाहिए, ये पहले इंश्योर कराएं। और दूसरा राइट टू नो, उस अक्यूज्ड का राइट टू नो कि उसके राइट्स क्या है, और साथ ही उसके फैमिली का राइट टू नो कि उसका फैमिली मेंबर जो है वो कहाँ है, किस हाल में है, ये सारी चीजें उनको पता होना चाहिए। इन दो पिलर्स पर अब तक का कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स का फोकस रहा है, ये हमको दिखता है। कोर्ट्स ने हमेशा कोशिश की है कि आर्बिट्ररी अरेस्टिंग पावर्स को कम किया जाए, अक्यूज्ड को अपने राइट्स की अवेयरनेस दी जाए, और फैमिली और फ्रेंड्स को जो है ये डिटेल्स कन्वे की जाए, ठीक है। और ये सारी चीजें क्रिमिनल प्रोसीजर कोड CRPC, भारत में दो कोड्स है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में, पहला है IPC जो कि क्राइम्स की डेफिनेशन और सजा देता है, और दूसरा है CRPC जो कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की प्रोसीजर बताता है, ठीक है। इस प्रोसीजर कोड के अंदर में सुप्रीम कोर्ट की और हाई कोर्ट्स की बहुत सारी जजमेंट्स को 2008 में इंक्लूड कर दिया गया है। तो यहां तक एक पार्ट हो गया आर्टिकल का कि कैसे कोर्ट्स ने इस पर काम किया है। इसके बाद एक स्पेशल केस इज वर्थ नोटिंग ओवर हियर, ये केस बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और इसके रिलेटेड मेरी एक नोट भी अवेलेबल है पुलिस रिफॉर्म्स की, वो आप पुराने मेरे टेलीग्राम चैनल से आप ले सकते हैं। प्रकाश सिंह केस 1996। प्रकाश सिंह केस के अंदर में सुप्रीम कोर्ट ने 7 डायरेक्टिव्स दिए हैं, 7 डायरेक्टिव्स फॉर द स्टेट्स टू कंप्लाई टू इंश्योर
कि पुलिस में रिफॉर्म्स इंप्लीमेंट हो, ठीक है। पुलिस रिफॉर्म्स के दो कीवर्ड्स आपको याद रखना है। पुलिस रिफॉर्म्स करना मतलब क्या करना, दो चीजें करना है उसमें। पहला है पुलिस को ऑटोनॉमी प्रोवाइड करना, मतलब पॉलिटिकल हस्तक्षेप कंट्रोल से उसको इंसुलेट करना, दैट इज द फर्स्ट पार्ट। और दूसरा पार्ट है पुलिस की अकाउंटेबिलिटी एस्टैब्लिश करना, ठीक है, कि आप जवाबदेह हैं समाज को, देश को, ये लीगली या पूरे सिस्टम के जरिए से वो अकाउंटेबिलिटी इंश्योर करना, ठीक है। सो दीज आर द टू डायमेंशंस ऑफ पुलिस रिफॉर्म्स, फर्स्ट इज ऑटोनॉमी एंड सेकेंड इज अकाउंटेबिलिटी, ठीक है। इस सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट ने 7 डायरेक्टिव्स स्टेट्स को दे रखे हैं। सुप्रीम कोर्ट की ये जजमेंट 2006 में फाइनली आई, केस 1996 का, और 10 साल बाद उसकी जजमेंट आई। इसके बावजूद कई सारे स्टेट्स ने इन डायरेक्टिव्स को या तो इंप्लीमेंट ही नहीं किया है, या अगर किया है तो सिर्फ लेटर में किया है, उसकी रूह, उसकी स्पिरिट, उसकी आत्मा जो है वो उस पर काम नहीं हुआ है। खुद तमिलनाडु को अगर आप देखें तो तमिलनाडु ने भी लेजिस्लेशन पास नहीं किया है जो कि सुप्रीम कोर्ट ने इन डायरेक्टिव्स के अंदर में स्पेसिफिकली जो डायरेक्टिव्स दिए थे उनके इंप्लीमेंटेशन के लिए। बहुत सारे स्टेट्स ने इस किस्म के लेजिस्लेशन पास नहीं किए हैं, तमिलनाडु ने 11 साल बाद वो लेजिस्लेशन पास किया। कोर्ट्स इंसिस्टेंस ऑल्सो इज राइट नाउ ऑन ब्रिंगिंग इन मोर टेक्नोलॉजी। अभी टॉर्चर क्यों किया जाता है दोस्तों, इसलिए ताकि वो ट्रुथ एक्सट्रैक्ट किया जा सके, हकीकत क्या है उसको बाहर निकाला जा सके, ठीक है। अब हकीकत बाहर निकालने के लिए मॉडर्न टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, जैसे नार्को एनालिसिस है, डीएनए एनालिसिस है, ऐसी चीजों को यूज करके बहुत हद तक केसेस को ज्यादा बेटर तरीके से हैंडल किया जा सकता है। सो कोर्ट्स हैव फोकस्ड ऑन मोर ऑफ टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन इन प्रिवेंटिंग टॉर्चर। ये आपका कोर्ट्स रिलेटेड डायमेंशन। इसके बाद में राइटर सेकेंड डायमेंशन पे आते हैं, रिगार्डिंग द रोल ऑफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट। ये बहुत क्रिटिकल है दोस्तों। राइटर बहुत अच्छी बात बताते हैं, लॉजिकल सही बात लगती है कि ऑल्दो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने बहुत सारी केसेस में बहुत अच्छे अच्छे जजमेंट्स दिए, लेकिन फिर भी टॉर्चर थमता नहीं है, ठीक है। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि कोर्ट्स के ऊपर में लिमिटेशन है, इम्प्लीमेंटेशन इन सभी चीजों का कोर्ट्स के ना हाथ में है, ना उसकी पावर है उनके पास, ना उसके लिए रिसोर्सेज है, ठीक है। लेकिन कोर्ट्स के हाथ में एक चीज है जिस पर वो काम या फोकस कर सकते हैं, विच इज रोल ऑफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट, ठीक है। जब भी किसी व्यक्ति को पुलिस भारत में अरेस्ट करती है तो विद इन 24 आवर्स नियरेस्ट मैजिस्ट्रेट के सामने उसको प्रेजेंट करना पड़ता है, ठीक है, और फिर उस मैजिस्ट्रेट का परमिशन लेकर के उसकी रिमांड या उसकी कस्टडी पुलिस अपने पास में रख सकती है। हरी बात समझ में, ठीक है। तो वो मैजिस्ट्रेट सिटीजन का सबसे पहला कॉन्टैक्ट पॉइंट होता है विद रूल ऑफ लॉ, ठीक है। तो उस हालत में जब उसकी लिबर्टी स्टेट जो है वो छीन रहा है, उस वक्त में उसको न्याय मिले, इसकी पहली जो अपॉर्चुनिटी होती है वो जुडिशियल मैजिस्ट्रेट होता है, ठीक है। अगर ये जुडिशियल मैजिस्ट्रेट इफेक्टिवली वहां पर में केस को समझ करके, उस व्यक्ति को देख करके, पुलिस सबमिशन को देख करके डिसीजन अगर ले, तो उस केस में बहुत दफा टॉर्चर से जो उस व्यक्ति को बचाया जा सकता है। दिस इज व्हाट द राइटर इज सेइंग। लेकिन अमूमन होता यह है भारत में कि बिकॉज ऑफ वर्कलोड मैकेनिकली ही राइटर सेज के ये चीज जो है वो की जाती है, और प्रैक्टिकली उसको जो रिलीफ मिलना चाहिए उस व्यक्ति को मैजिस्ट्रेट से वो नहीं मिलता। जैसे अब ये रिसेंट वाला जो केस है तमिलनाडु का, उसमें एलिजली ऐसा हुआ है कि मैजिस्ट्रेट ने जो है वो उस केस को इफेक्टिवली कंसिडर नहीं किया और कस्टडी जो है वो रिमांड कर दी पुलिस की। अगर वहां पर में वो केस जो है वो इफेक्टिवली देखी जाती कि इन पर चार्ज क्या है, इल्जाम क्या है, और सही में इसमें कस्टडी देने की जरूरत है क्या, तो उस केस के अंदर में उस व्यक्ति को, वो दोनों लोगों की जो है वो जान शायद बच सकती, ठीक है। सो सेकेंड डायमेंशन हियर इज रोल ऑफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट, और ये मैजिस्ट्रेट कोर्ट्स का पार्ट है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स अगर ये इंश्योर करें कि मैजिस्ट्रेट जो लोअर लेवल के ऊपर में, डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर में काम करते हैं, अगर वो सही से काम करें, तो वाकई में ये ऊपर जो भी चीजें हमने बात की है उनका इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन हो सकता है, ठीक है। दिस इज वन डायमेंशन। उसके बाद में राइटर टेल्स अस वे अहेड, व्हाट कैन बी सम ऑफ द सॉल्यूशंस दैट वी कैन डू। व्हाइल द कोर्ट्स हैव
pass the directions, they have failed to change things. Judiciary's intent does not translate into a reality because they don't have resources, money or the power to implement changes. So court ne kya karna chahiye? Court should focus on compensation to victims. Jab ye cases aayenge aapke samne, to agar courts compensation jo hai wo effectively victims ko announce karte hain, to us case ke andar mein definitely fir ek chilling effect create hoga aur fir is tarike ke tortures kam honge. Dusra, prosecution. Torture related cases ka effective aur fast track prosecution hona ye bahut zaruri hai. Then the courts must give up the institutional baggage of protecting morale of police force. Ab yahan kya matlab hai? Writer thoda critically bol rahe hain yahan par main, that aksar police force ka morale down na ho, is wajah se courts ye kehti hain ki puri police force aisi nahi hai, bas kuch log jo hai wo kharab hai. Lekin jitne bar cases samne aa rahi hain, agar 5 deaths roz ho rahi hai Bharat mein custody mein, state ki custody mein, to fir us case ke andar mein ab ये बैगेज बाजू में रखने की जरूरत है एंड सिस्टम को जो है वो क्रिटिसाइज करना होगा, ठीक है. और इसके लिए बड़े लेवल के ऊपर में एक्शन लेना चाहिए. इंस्टेड ऑफ डीलिंग विद द इंडिविजुअल, कलेक्टिवली डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर में वहां की जो पुलिस फोर्स होगी, जो कमांडिंग स्ट्रक्चर होगा, उसके ऊपर में अगर कोई एक्शन लिया जाता है तो फिर ऑटोमेटिकली पूरा सीरियसनेस जो है वो नीचे सिस्टम में डाउनवर्ड्स तक जाएगा. नहीं तो तब तक हम ऐसे ही इनको एबरेशंस बोल के ट्रीट करते रहेंगे और 5 डेथ्स रोज इनको हम एबरेशंस कह सकते हैं क्या? ये बड़ा सवाल है. तो ये था दूसरा आर्टिकल रिगार्डिंग टॉर्चर. अब अगला आर्टिकल, इंडियाज टॉर्चर कल्चर मस्ट एंड नाउ. दोस्तों ये तीनों भी आर्टिकल्स जो है वो अलग अलग पर्सपेक्टिव से है. पहला आर्टिकल डीके बासु केस के सिलसिले में था. दूसरे आर्टिकल में कोर्ट का रोल और मैजिस्ट्रेट का फोकस वो एसेंशियल था. और अब इस आर्टिकल के अंदर में और कुछ नई डायमेंशन हमको नजर आ रही है, ठीक है. तो जो नए पर्सपेक्टिव्स हैं हम वही उस आर्टिकल के अंदर में ले रहे हैं. बैकग्राउंड वगैरह हम सब जानते हैं, ठीक है. तो बैकग्राउंड के स्पेसिफिक जो पॉइंट्स हैं मैं उसके अंदर में नहीं जाता हूँ. जो इस आर्टिकल में स्पेसिफिक सोल्यूशन हैं हम उनकी बात करते हैं. व्हाट आर द वे, व्हाट इज द वे अहेड नाउ? राइटर सेज एक स्ट्रिंजेंट लीगल फ्रेमवर्क की जरूरत है टू डील विद दिस प्रॉब्लम. एक लीगल फ्रेमवर्क यानी एक स्पेशल लॉ जो कि एक्सक्लूसिवली टॉर्चर के साथ में, कस्टोडियल टॉर्चर के साथ में डील करता है, उसकी जरूरत है, ठीक है. और भारत ऑलरेडी जो है वो कमिटेड है अंडर यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन अगेंस्ट टॉर्चर, अनकैट. इस कन्वेंशन को भारत ने 90s में इसके ऊपर में साइन किया है, लेकिन इसको रेटिफाई नहीं किया है. साइन देखिए, जो हमारे एग्जीक्यूटिव के हेड होते हैं वो इंटरनेशनल कन्वेंशन में जाकर के साइन करते हैं, लेकिन भारत पर वो बंधन कारक होने के लिए भारत की पार्लियामेंट में उसकी मंजूरी लेना जरूरी होता है. जब मंजूरी मिल जाती है तो हम उसको कहते हैं कि वो रेटिफाई हो गया है, ठीक है. तो भारत ने ऑल्दो साइन किया है इस कन्वेंशन पर टॉर्चर रिलेटेड, लेकिन हमने अभी तक उसको रेटिफाई नहीं किया है. सो द राइटर सेज दैट इट इज हाई टाइम दैट वी शुड एक्चुअली रेटिफाई इट एंड क्रिएट अ स्पेशल लॉ. लॉ क्रिएट करने के बाद में वाटर टाइट मैकेनिज्म ऑफ एनफोर्समेंट ऑफ दैट लॉ इज रिक्वायर्ड. सिर्फ लॉ बनाने से काम नहीं चलेगा, उसका एनफोर्समेंट भी जो है वो इफेक्टिवली होना चाहिए. सुप्रीम कोर्ट ने इस सिलसिले में काफी सारे जजमेंट्स दिए हैं. डीके पासु केस तो हमने देखी है, उसके अलावा रघुबीर सिंह केस और फ्रांसिस कोराली मलिन केस 1981, ये सारी केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने इस सिलसिले में काफी इंपॉर्टेंट जजमेंट्स दे रखे हैं, ठीक है. इन जजमेंट्स में सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 21 इससे कनेक्ट किया है टॉर्चर को. टॉर्चर इज अ वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट अंडर आर्टिकल 21. सो दिस इज अ वेरी यू कैन से डीप अटैचमेंट दैट सुप्रीम कोर्ट हैज क्रिएटेड बिटवीन एंटी टॉर्चर एंड फंडामेंटल राइट्स. सो गवर्नमेंट नीड्स टू एक्चुअली एक्ट अपॉन दिस, बट दैट हैज नॉट हैपेंड, ठीक है. एंड अक्रॉस द बोर्ड इन टाइम एंड स्पेस the writer says that governments have not been interested in doing this because general perception jo hai wo sarkaron ka ye hota hai ya state ka ye hota hai that torture is a necessary evil to maintain law and order. Law and order ke liye ye cheez achhi to nahi hai rehna ya hona, lekin law and order maintain karne ke liye larger interest ke andar mein ye ek necessary evil hai,
ये बहुत दफा अप्रोच या एटीट्यूड हमको सरकारों का नजर आता है। तो इस केस में गवर्नमेंट की साइड से खुद से इसके रिलेटेड इनिशिएटिव होना, इन शॉर्ट राइटर इनडायरेक्टली कह रहे हैं कि ये मुश्किल है। अब ऐसी केस में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अगर नज किया जाता है सरकार को, पार्लियामेंट को, तो उस केस के अंदर में शायद लॉ हो सकता है। लेकिन रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा नहीं किया है। सुप्रीम कोर्ट के सामने पेटिशंस फाइल हुई थी रिगार्डिंग दी पासिंग ऑफ टॉर्चर लॉ, एनैक्टमेंट ऑफ टॉर्चर लॉ। लॉ कमीशन ने भी इस पर एक अपना पूरा ड्राफ्ट बिल सबमिट कर दिया है, ठीक है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसके बावजूद इन पेटिशंस को रिजेक्ट किया, ये कहते हुए कि सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट को सरकार को ये नहीं कह सकता कि आप क्या लॉ पास करें, वो उनका प्रेरोगेटिव है, वो उनका अधिकार है, ठीक है। ये सुप्रीम कोर्ट का रीसेंट टाइम्स का अप्रोच है। राइटर कहते हैं कि ये जो अप्रोच है सुप्रीम कोर्ट का रीसेंट टाइम्स में, कि वो सरकार को, पार्लियामेंट को नहीं कहना चाहते कि आप ये लॉ मेकिंग करें, ये कंसिस्टेंट नहीं है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने कई दफा सरकारों को, पार्लियामेंट को नज किया है इंपॉर्टेंट इश्यूज पर लॉ पास करने के लिए, और सरकार ने ऐसे लॉज पास भी किए हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल दोस्तों प्रोटेक्शन फ्रॉम सेक्सुअल वायलेंस एट वर्क प्लेस, ये जो एक्ट है ये इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। विशाखा गाइडलाइंस आने के बाद में ये एक्ट जो है वो पास किया गया था, ठीक है। सो फिर सोल्यूशन क्या है? अगर सरकार इसको नेसेसरी इविल समझ रही है एंड सुप्रीम कोर्ट डज नॉट वॉन्ट टू नज द पार्लियामेंट एंड गवर्नमेंट, देन वॉट कैन बी डन? द राइटर कंक्लूड्स कि पब्लिक मूवमेंट अगर डिमांड करने वाली अगर खड़ी हो जाती है टॉर्चर लॉ के लिए, तो उस केस में फिर डेफिनेटली पार्लियामेंट और भारत सरकार जो है इस पर विचार करेगी, और यही फिर आखिरी में सोल्यूशन बच जाता है कि लोग खुद इस चीज की डिमांड करें। बाय द वे ये राइटर जो है वो जस्टिस एपी शाह है जिन्होंने ये आर्टिकल लिखा है। इनके आर्टिकल्स जो है बहुत स्टिमुलेटिंग होते हैं, थॉट प्रोवोकिंग होते हैं। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप इनके आर्टिकल्स जो है उनको फॉलो करें, और पुराने भी इनके आर्टिकल्स द हिंदू एक्सप्रेस की वेबसाइट पर आप जाकर के पढ़ सकते हैं, काफी कुछ उसमें से सीखने को मिलता है, ठीक है। तो ये थे कुछ आर्टिकल्स रिगार्डिंग टॉर्चर। अब इसके बाद में हम अगले आर्टिकल पर चलते हैं, अगली सीरीज ऑफ आर्टिकल्स पर चलते हैं जो कि मपिला रिवोल्ट से रिलेटेड है, ठीक है। दो आर्टिकल्स इस सिलसिले में हम साल 2021 यानी आने वाले साल केरला में जो मपिला रिबेलियन या रिवोल्ट हुआ था 1921 में, इसके 100 साल पूरे हो रहे हैं, ठीक है। इसके चलते केरला में एक मूवी अनाउंस हुई, वहां के एक फेमस डायरेक्टर हैं आदमिंते माकन अबू नाम की, एक बड़ी फेमस केरला की मूवी बनी थी, उसके डायरेक्टर वही इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं। सो दिस पर्टिकुलर मूवी इज बेस्ड ऑन द प्रोटैगोनिस्ट ऑफ दिस रिवोल्ट, वी कुन हामद हाजी नाम के एक पर्सन ने इस रिवोल्ट को लीड किया था, और उस व्यक्ति के अराउंड जो है ये मूवी बन रही है। इस मूवी ने केरला में बहुत ज्यादा कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट की है, क्योंकि इस इवेंट को, मपिला अपराइजिंग को, लोग अलग अलग चश्मों से देखते हैं। राइटर बताते हैं कि ये आर्ग्यूबली ब्रिटिशर्स के खिलाफ 1857 और 1942 इसके बीच का सबसे बड़ा चैलेंज था। इट वॉज अ मैसिव रिवोल्ट अगेंस्ट द ब्रिटिश दैट टुक प्लेस, ठीक है। और ऐसे अगेंस्ट ब्रिटिश या एंटी कॉलोनियल रिवोल्ट पर ये मूवी बनने जा रही है, लेकिन केरला में इसकी अलग ही कॉन्ट्रोवर्सी उठ गई है बिटवीन राइट विंग हिंदू ऑर्गेनाइजेशन एंड दोज who look at this revolt in a much different way. So, क्या है उसको controversy को? Controversy important नहीं है, लेकिन historically ये event क्या है और ये narratives क्या है ये समझना लेकिन जरूरी है हमारे लिए। फिल्म के जो एक्टर है पृथ्वीराज, इनको threaten किया गया है, इनके खिलाफ में जो है वो protest वगैरह भी हुई है कि ये उस फिल्म में lead actor, इस character का वी कुन हामिद हाजी, इस character का role पृथ्वीराज जो वहाँ के बड़े मशहूर एक्टर हैं वो प्ले करने जा रहे हैं। ये इवेंट हिस्टोरिकल इवेंट है, लेकिन इसके मल्टीपल नैरेटिव्स या मल्टीपल इसको देखने के चश्मे केरला के समाज में हमको दिखते हैं, और ये जो चश्मे हैं ये जनरली उस व्यक्ति का जो करंट पॉलिटिकल ओरिएंटेशन है
और उसका समाज का जो प्रिफर्ड विजन है, उसकी पॉलिटिकल थॉट कैसी है और वो किस किस्म का समाज चाहता है, इसके आधार पर वो इस इवेंट की तरफ देखता है। तो एक बाइनरी की तरीके से ये इवेंट को देखा जाता है। जिनको ये इवेंट पसंद नहीं है वो उसको कम्प्लीटली नेगेटिव रूप में देखते हैं, और जो इसके सपोर्टर है वो पूरी तरीके से इसको स्ट्रांगली सपोर्ट करते हैं। ठीक है, अब नेचुरली इसमें पॉलिटिसाइजेशन इस पूरे इवेंट का हो गया है और कम्युनल टोन भी इस कंट्रोवर्सी ने धारण कर लिया है। ठीक है, तो अब हम समझते हैं ऑल्टरनेट विजन्स क्या है इस सिलसिले में। सेक्युलर विजन जो है इस इवेंट की तरफ देखने का, वो इस इवेंट को एक रेजिस्टेंस के तौर पे देखता है ब्रिटिश कॉलोनियल रूल के खिलाफ, और जो राइट विंग एलिमेंट्स हैं केरला के वो इसको देखते हैं एज एन एग्जाम्पल ऑफ इनग्रेन्ड मुस्लिम हेट्रेड अगेंस्ट हिंदूज। सो राइट विंग हिंदू बॉडीज, दे फील दैट मपिला रिवोल्ट वॉज एन एग्जाम्पल ऑफ हाउ इनग्रेन्ड डीपली यू कैन से सेट हेट्रेड इज इन मुस्लिम्स रिगार्डिंग हिंदूज। ठीक है, ऐसे बहुत ही डिफरेंट म्यूचुअली एक तरीके से कॉन्ट्रडिक्टरी पर्स्पेक्टिव्स इस इवेंट की तरफ देखने के हैं। याद रखिए, जब भी ऐसे इवेंट के सेंटनरी या ऐसा कोई वो आप ये कह सकते हैं कि लैंडमार्क आता है, तो थोड़ा सा उस पर प्रीलिम्स और मेंस दोनों में सवाल बनने के चांसेस होते हैं। लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट दिस बेसिकली इवेंट वॉज। ये दोनों भी जो विजन्स हैं ये एक सिंगल चश्मे से इसको देखते हैं और इसके अलग अलग जो डायमेंशन है उसको समझने की कोशिश नहीं करते हैं। ठीक है, इस रिबेलियन को समझने के लिए अपने आइडियोलॉजिकल ब्लिंकर्स, मराठी में कहते हैं ना झापड़े, ठीक है, तर ते ब्लिंकर्स काढून याच्याकडे बघितलं पाहिजे, सो दॅट यू आर एबल टू सी द कम्प्लीट पिक्चर। और हिस्ट्री में अक्सर ऐसा ही होता है कि बहुत दफा जब ऐसा पोलराइज नरेटिव क्रिएट हो जाता है तो वो इवेंट बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, उसको सिर्फ दो चश्मों में से हम नहीं देख सकते, उसमें बहुत सारे शेड्स होते हैं। ठीक है, और हिस्ट्री को इन सभी शेड्स के साथ अप्रिशिएट करना पड़ता है, तभी आप हिस्ट्री को समझ सकते हैं। लेकिन अक्सर कन्वीनियंटली लोग इस बाइनरी में आकर के फंस जाते हैं, जैसे कि बहुत दफा टीपू सुल्तान के केस के अंदर में भी हमको ये चीज दिखती है ऑन आइदर एंड्स। सो लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट दिस रिवोल्ट वॉज। अब इन दोनों आर्टिकल्स में इस रिवोल्ट के रिलेटेड डिटेल्स मैंने आपको दे रखी है, आप बस मेरा जो नैरेटिव है अब इसके ऊपर का उसको आप सुनिए और फिर दैट विल बी मोर देन सफिशिएंट। हुआ ये था कि 1920 इस पीरियड के अंदर में भारत में खिलाफत मूवमेंट जो है वो शुरू हो रही थी। खिलाफत मूवमेंट तुर्की के अंदर में जो खलीफा था उसके प्रोटेक्शन के लिए स्टार्ट की गई थी। इंस्टीट्यूशन ऑफ खलीफा, इसको अंग्रेज वर्ल्ड वॉर वन के बाद में नुकसान ना पहुंचाए इसलिए भारत के जो इंटेलेक्चुअली इंक्लाइंड मुस्लिम्स थे इन्होंने एक तहरीक, एक मूवमेंट चलाई थी जिसका नाम था खिलाफत मूवमेंट। उसी वक्त में महात्मा गांधी नेशनल सीन पर बड़े लीडर के तौर पर इमर्ज हुए थे और वो चाहते थे कि हिंदू और मुस्लिम दोनों एक साथ में मिलकर के नेशनल फ्रीडम स्ट्रगल का हिस्सा बने। ठीक है, ही यूज द खिलाफत मूवमेंट टू एक्चुअली चैनलाइज मुस्लिम एनर्जीज इनटू द मेनस्ट्रीम नेशनल पॉलिटिक्स। खिलाफत और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट दोनों इंटरट्वाइंड हो गई और उसका बहुत जबरदस्त असर केरला में दिखा। ठीक है, ये हो गया थोड़ा सा बैकग्राउंड। केरला में मलाबार जिले में सदन जो तालुकाज हैं वहां की थोड़ी सी इकोनॉमिक बैकग्राउंड यहां पर समझना जरूरी है। केरला के इन सदन तालुकाज के अंदर में मपिला ये जो कम्युनिटी है ये मुस्लिम मलबारी मुस्लिम्स हैं। ठीक है, ये मपिला कम्युनिटी, मोपला ये भी वर्ड आप कहीं कहीं पढ़ेंगे, मपिला या मोपला, ये लोग लैंडलेस पीजेंट्स या फार्मर्स थे। ये लैंडलेस पीजेंट या फार्मर्स हिंदू नंबूदरी जमींदार, हिंदू नंबूदरी जो है वहां की ब्राह्मण की एक कास्ट है, तो नंबूदरी जमींदार के जमीन के ऊपर में ये किसानी या अपनी खेती करते थे। ठीक है, ब्रिटिशर्स ने लेकिन नया टेनेंसी लॉ पास किया था और इस टेनेंसी लॉ में जो ये मपिला मुस्लिम पीजेंट्स थे इनके राइट्स को कॉम्प्रोमाइज किया गया। ट्रेडिशनली भारत में जो लैंडलॉर्ड और पीजेंट के रिलेशंस थे ये बहुत कॉम्प्लेक्स थे। लैंडलॉर्ड को भी बहुत सारे राइट्स थे लेकिन एट द सेम टाइम पीजेंट्स को भी सोशल इकोनॉमिक प्रोटेक्शन मिलता था। इन इंडिया दिस सिस्टम वॉज मच मोर कॉम्प्लेक्स। ब्रिटिशर्स
ऑलवेज ट्राई टू ओवर सिंप्लीफाई थिंग्स फॉर देयर ओन कन्वीनियंस. ठीक है, जमींदारी सिस्टम भी उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है. यहां पर केरला में भी वही हुआ, जहां पर उन्होंने जो लैंड लॉर्ड्स थे उनको स्ट्रॉन्ग किया और जो पीजेंट्स थे, लैंडलेस पीजेंट्स थे जो किसानी कर रहे थे, उनको लीगली इस प्रोसेस के अंदर में कमजोर कर दिया गया. सो नाउ दीज लैंडलॉर्ड्स कुड किक आउट दी पीजेंट्स एंड दिस नेचुरली लेड टू अ इकोनॉमिक ग्रज ऑफ दीज पीजेंट्स अगेंस्ट द जमींदार्स फर्स्ट और उसके बियॉन्ड में ब्रिटिशर्स. उनकी नजर से पहले उनको जमींदार दिख रहा है और उसके पीछे जो है वो ब्रिटिशर्स का सपोर्ट दिख रहा है. इस वजह से दोनों के खिलाफ में एक इकोनॉमिक ग्रज या एंगर इन पीजेंट्स के अंदर में बढ़ता हुआ हम देखते हैं. ठीक है, अलोंग कम्स दिस नॉन कोऑपरेशन एंड खिलाफत मूवमेंट. दोनों का कॉम्बिनेशन होने की वजह से मपिला मुस्लिम्स जो है वो नेशनल फ्रीडम स्ट्रगल की वोर्टेक्स में आ गए. इकोनॉमिक ग्रज भी था, नेशनल मूवमेंट भी चल रही थी और उसके अंदर में खिलाफत इस इशू की वजह से एक रिलीजियस सेंटिटी भी उसको आ गई. ठीक है, और ये तीनों मिला करके एक बहुत ही पोटेंट मिक्स बन जाता है. ठीक है, इकोनॉमिक ग्रज है, नेशनलिस्ट मूवमेंट भी है और रिलीजियस जस्टिफिकेशन भी है. ये सारे हेडी या पोटेंट मिक्स में एक आउटबर्स्ट हुआ अमंग्स द मपिलास और उन्होंने एक सॉर्ट ऑफ वायलेंट मूवमेंट लीड की, टारगेटिंग द ब्रिटिश बट ऑल्सो इन द प्रोसेस टारगेटिंग दीज जमींदार्स. बहुत सारे अटैक्स किए गए ऑन ब्रिटिश, जिसके अंदर में जमींदार्स और दूसरे सपोर्टर्स ऑफ ब्रिटिश इनको भी टारगेट किया गया, मारा गया और कुछ केसेस के अंदर में फोर्स्ड कन्वर्जन्स की भी वाकियात जो है वो रिकॉर्डेड है. इसके चलते इस इशू को, जो कि इकोनॉमिक इशू है टू यू नो स्टार्ट विद, उसको एक कम्युनल टोन या कम्युनल टेनर मिल गया और ये मूवमेंट जो है वो डिस्क्रेडिट होकर के रह गई और बहुत आसानी से फिर अंग्रेजों ने उसको कुचल दिया आफ्टर अ फ्यू मंथ्स. द लीड कैरेक्टर वॉज वी कुनहामद हाजी और उनको भी जो है वो कैप्चर किया गया. Although personally, he had not neither indulged in nor sanctified any of these kind of activities which were communal in nature. His fight apparently or supposed to be was against the British and the system of economic exploitation. अब इसको naturally आप किस तरीके से देखते हैं उसके हिसाब से फिर आपका vision जो है वो change हो जाता है. लेकिन history किसी एक चश्मे से देखने का नाम नहीं है. History में आपको सभी relative facts को appreciate करना होता है. लेकिन अक्सर रिडक्शनिस्ट पॉलिटिक्स में आपकी कन्वीनियंस या सूटेबिलिटी के हिसाब से आप चीजें पिक एंड चूज करते हैं और उसके हिसाब से फिर आप आपका नजरिया बनाते हैं और वैसा ही इस पर्टिकुलर केस में आपको होता हुआ दिख रहा है. ठीक है, तो ये दो आर्टिकल्स को मैंने क्लब करके उसकी समरी आपको बताई. इसके नोट्स आप बाद में पढ़ सकते हैं. अब थोड़े से हम चाइना के रिलेटेड कुछ जो आर्टिकल्स आए हैं इनको देखते. पहला है मेकिंग सेंस ऑफ चाइनाज कैलकुलेशंस. ये आर्टिकल पिछले लेक्चर में मैंने जो फर्स्ट आर्टिकल डिस्कस किया था दैट वाज बाय दिस सेम जेंटलमैन एम के नारायण हु वाज द डायरेक्टर ऑफ आईबी एंड आर एनएसए आल्सो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर. उन्होंने फॉलो अप ये आर्टिकल लिखा है. इसका फर्स्ट हाफ टोटली हम ऑलरेडी दूसरे आर्टिकल्स में डिस्कस कर चुके हैं. इसमें एक नया पर्सपेक्टिव है, उसीलिए उसके कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स ही इस नोट के अंदर में मैंने रिप्रोड्यूस किया है. आप मेरे पुराने अगर नोट्स को देखते हैं लास्ट लेक्चर में, उसमें इंडिया चाइना रिलेटेड सारी डिटेल्स वहां पर में कवर्ड है. सो लेट अस फोकस ओनली ऑन व्हाट न्यू हैज बीन एडेड बाय दिस आर्टिकल. दिस आर्टिकल स्पेसिफिकली फोकसेस ऑन इंटेलिजेंस असेसमेंट. इंटेलिजेंस असेसमेंट के अंदर में इस एपिसोड में हम एग्जैक्टली कहां पर कम पड़े इस पर राइटर फोकस कर रहे हैं. राइटर कहते हैं कि जब चाइना की बॉर्डर पर एलएसी पर इतना बड़ा बिल्डअप हो रहा था उनकी तरफ, तो वो बिल्डअप जो है वो बहुत साफ था, अपेरेंट था और चाइना की तरफ से उसको छुपाने की भी कोई कोशिश नहीं हुई थी. इसके बावजूद कहीं ना कहीं हम एंटिसिपेट करके प्री एम्प्ट करने के अंदर, प्री एम्प्ट कहते हैं कि हम पहले ही स्टेप लेकर के किसी चीज को रोके, तो कहीं ना कहीं प्री एम्प्ट करने में हम जो है वो चूक गए. ठीक है, इंडिया के पास ऑलरेडी काफी अच्छी कैपेसिटी जो है वो ऐड हो चुकी है रिगार्डिंग इमेजरी इंटेलिजेंस. ये टर्म्स इंपॉर्टेंट है, इनको नोट करके रखेंगे आप. आई मिंट इज इमेजरी इंटेलिजेंस और इसके साथ साथ सिग्नल इंटेलिजेंस सिगिंट, ये भी हमारे पास में काफी अच्छी कैपेबिलिटीज हैं. ठीक है,
इसके बावजूद हम इफेक्टिवली डील नहीं कर पाए। इसका साफ साफ जो इंटरप्रिटेशन वो ये निकलता है कि हमारी वीकनेस है इसके इंटरप्रिटेशन और एनालिसिस में। मींस डेटा वी आर एबल टू जनरेट, वी हैव द कैपेसिटी फॉर दैट, व्हाट इज लैकिंग इज वीकनेस इन इंटरप्रिटेशन एंड एनालिसिस। ठीक है, ये असेसमेंट ना होने की वजह से चाइना के रियल इंटेंशंस को हम नहीं समझ सके। चाइना का जो बिल्डअप हो रहा है इसके पीछे इनका गेम क्या है, इसको पहले समझ जाना जरूरी था। वी फेल्ड बिकॉज ऑफ दैट। कैपेबिलिटीज ऑफ कलेक्शन हैव इंक्रीज्ड बट नॉट ऑफ इंटरप्रिटेशन, दैट इज वेयर वी हैव टू वर्क। इसके अलावा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI, राइटर सेज कि अब ये नेक्स्ट बिग गेम है दैट वी नीड टू मास्टर। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज करके वी मस्ट बी एबल टू ड्रॉ कंक्लूजंस। तो फॉर एग्जांपल अगर AI हम यूज करते हैं और सैटेलाइट इमेजरी को AI से एनालिसिस हम करवाते हैं कि कब कहां कैसे चाइना बिल्डअप करता है, उसके क्या लॉजिकल कंक्लूजंस होते हैं, तो मे बी वी कुड हैव गॉट द आइडिया अर्लियर रिगार्डिंग व्हाट चाइना इज परहैप्स अप टू। दिस इज व्हाट ही इज ट्राइंग टू से। देन द राइटर सेज नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटेरिएट, ये बॉडी याद रखना आपको, NSCS, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटेरिएट, ये चाइना के साथ में हमारा जो भी सो इंटेलिजेंस रिलेटेड वर्क है, चाइना मॉनिटरिंग है, वो करने का काम NSCS करता है। ठीक है, NSCS ने जॉइंट इंटेलिजेंस कमिटी को जो है वो डिसमेंटल किया, और इसकी वजह से, इस डिसमेंटलिंग की वजह से कहीं ना कहीं हमारी ये कैपेसिटी असेसमेंट की, एनालिसिस की, ये हमको वीक हुई है, ये राइटर क्रिटिसाइज कर रहे हैं। देन द राइटर सेज दिस वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, लैक ऑफ डोमेन एक्सपर्टीज एंड inadequacy of China specialist, ये हमारे लिए मुश्किल क्रिएट कर रहा है। हमारी जो एक्सटर्नल एजेंसी है, एक्सटर्नल इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ, देयर वी नीड मोर पीपल विद डोमेन एक्सपर्टीज, मीन्स कई एरिया के अंदर में स्पेशलिटी रखने वाले, और चाइना स्पेशलिस्ट। ये दो जब टाइप के ह्यूमन कैपेसिटी हमारे पास में होगी तो हम ज्यादा इफेक्टिवली डील कर पाएंगे चाइना के साथ। देन द राइटर गिव्स अस वन लास्ट पर्सपेक्टिव रिगार्डिंग समिट मीट्स। द राइटर सेज कि रिसेंटली हमारी स्ट्रेटेजी में समिट मीट्स, समिट इज वेयर हेड्स ऑफ द स्टेट, डिफैक्टो हेड्स ऑफ द स्टेट, दे मीट एंड ग्रीट, इंटरैक्ट। चाइना के साथ में हमने समिट डिप्लोमेसी को प्रायोरिटी दी रादर देन फॉरेन पॉलिसी ट्रेडिशनल तरीके से, जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स और उनके अंदर जो फॉरेन हमारे पॉलिसी के डिप्लोमैट्स होते हैं, हम उनके जरिए से डिप्लोमेसी करते हैं। लेकिन चाइना के केस में थोड़ा सा वार्मथ लाने के लिए शायद हमने जो है वो समिट डिप्लोमेसी को ज्यादा प्रेफरेंस दिया, लेकिन समिट डिप्लोमेसी जो है वो बहुत दफा फेल कर जाती है। राइटर ने उसके बहुत एग्जाम्पल्स भी दिए, मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल यहाँ मेंशन करके स्टॉप करता हूँ इस आर्टिकल को। मिसेस गांधी, ये जब USA गई थी तो रिचर्ड निक्सन जो है उस वक्त प्रेसिडेंट थे, और समिट डिप्लोमेसी के जरिए से इंडिया अमेरिका के रिलेशंस को थोड़ा सा बेहतर बनाने की कोशिश थी, लेकिन दे जस्ट कुड नॉट गेट अलॉन्ग। पर्सनली आप बोलिए कि वो केमिस्ट्री ही नहीं थी दोनों के अंदर में, जिसकी वजह से समिट जो है वो एक तरीके से फेल्ड समिट माना जाता है। और उनका एक बड़ा फेमस फोटो है मिसेस गांधी और रिचर्ड निक्सन का, वो साथ में खड़े हैं और साइड से वो पिक्चर लिया गया है, और उनके चेहरे जो है, एनी पर्सन हु हैज सम अंडरस्टैंडिंग ऑफ फेशियल एक्सप्रेशंस कैन टेल दैट दे आर रियली एंग्री फ्रॉम इनसाइड और नॉट रियली कंफर्टेबल एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम। सो समिट डिप्लोमेसी डज नॉट ऑलवेज हेल्प, द ट्रेडिशनल फॉरेन पॉलिसी ओल्ड ब्यूरोक्रेटिक डिप्लोमेटिक स्टाइल एक्चुअली वर्क्स। ठीक है, अगला आर्टिकल, चाइना कश्मीर एंड द घोस्ट ऑफ ऑगस्ट 5। दिस आर्टिकल इज इन कंटेक्स्ट ऑफ द डिसीजन to abrogate Article 370 and subsequent remarks that our leadership made on what is happening on the LSE right now. ठीक है, तो background उसका ये है। पिछले साल जैसा आप जानते हैं कि हमने कश्मीर के अंदर में Article 370 को deoperationalize किया, और उसके बाद में जम्मू एंड कश्मीर को हमने segregate करके दो union territories में convert किया, और फिर एक नया मैप हमने भारत का इंट्रोड्यूस किया बेस्ड ऑन दिस न्यू रियलिटी ऑफ हैविंग बाइफर्केटेड दीज टू। ठीक है, उस वक्त में पार्लियामेंट के अंदर में राइटर हैज नोटेड दैट सर्टेन स्टेटमेंट्स वर मेड रिगार्डिंग अक्साई चिन आल्सो व्हिच हैज मेड चाइना अ लिटिल नर्वस। ऑलरेडी जिस तरीके से हम
अपने बॉर्डर पर एलएसी के इस तरफ में हमने बहुत अच्छी तरीके से बहुत रैपिडली हमारे सारे इंफ्रास्ट्रक्चर को स्केल अप किया है। पहले जो हमारा एक्सेस नहीं हुआ करता था, जहां तक हम इजीली नहीं पहुंच सकते थे, ऐसे एरियाज तक भी हमने फीडर रोड्स बनाए हैं, और इसके चलते नेचुरली इंडिया इज इन अ मच बेटर पोजीशन टू डिफेंड इट्स एलएसी। सो दैट इज समथिंग पॉजिटिव दैट हैज हैपेंड। बट ऑफ कोर्स ऑन द अदर साइड चाइना लुक्स एट इट एज अ थ्रेट। गलवान वैली भी देखिए, गलवान वैली में डीएसडीबीओ रोड से लेकर के फीडर कनेक्टिंग रोड्स जो है वो हम गलवान वैली तक बना रहे थे, और चाइना ने खास तौर पे इसी चीज पे ऑब्जेक्ट किया था कि ये जो फीडर रोड्स हैं डीएसडीबीओ पे वो लोग टेक्निकली ऑब्जेक्शन नहीं उठा सकते क्योंकि वो भारत में है, ठीक है। लेकिन जो फीडर रोड्स हैं, चाइना फील्स दैट दीज रोड्स कैन समडे बी यूज्ड टू एक्चुअली मेक एन इनग्रेस इनटू चाइना, ठीक है। गलवान वैली से जो है वो आप अक्साई चिन में आप एंटर कर सकते हैं। तो ये भारत की साइड से और चाइना की साइड से सीपैक का बनना, ये दोनों चीजें जो है इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड डेवलपमेंट्स, इसने एक कोलिजन कोर्स के एक कॉन्फ्लिक्ट का रास्ता जो है वो दोनों के बीच में ऑलरेडी सेट कर दिया था। और इसमें ऐड हो गया जम्मू एंड कश्मीर का सारा जो स्टेप्स लिए गए और उसके बाद में जो रेटोरिक यूज हुआ, ये राइटर कह रहे हैं ग्राउंड रियलिटी। अब कश्मीर के कंटेक्स में अगर आप देखेंगे तो कश्मीर के कंटेक्स में 2014 से लेकर के राइटर बता रहे हैं कि वायलेंस जो है वो इंक्रीज होता ही चला गया है, और 2019 जो है वो वायलेंस के अंदर में काफी हाई था, और 2020 अब तक का उसी ट्रेंड को आगे दर्शाता हुआ दिख रहा है। तो वायलेंस एज सच कम नहीं हुआ है डिस्पाइट इंक्रीज सिक्योरिटी प्रेजेंस। दूसरा एस्पेक्ट, पाकिस्तान ने इस पर पोजिशन ये ली है कि शिमला अग्रीमेंट 1972 ये बेस था जो भी हमारे सेटलमेंट्स थी अलोंग एलओसी उसका, ठीक है। अब पाकिस्तान का ये स्टैंड है या बन रहा है दैट इफ इंडिया हैज चेंज द स्टेटस को, तो उस केस के अंदर में फिर ये जो अग्रीमेंट है शिमला अग्रीमेंट 1972 का, वो फिर सवाल में आ जाता है, उसके ऊपर में सवाल खड़े हो जाता है। शिमला अग्रीमेंट ही उस केस के अंदर में, दिस इज देयर वर्जन, शिमला अग्रीमेंट ही उस केस के अंदर में इनवैलिड हो सकता है, ठीक है। राइटर सेज दैट दिस इज नॉट गुड इन, दिस इज नॉट इन इंडियाज इंटरेस्ट बिकॉज ऑल आर रिलेशंस आफ्टर द 71 वॉर हैव बीन बेस्ड ऑन दिस अग्रीमेंट, ठीक है। अगर ये अग्रीमेंट नहीं रहेगा, फॉर एग्जाम्पल अगर ये दोनों साइड को अगर वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा, तो उस केस में वी आर बैक टू 1949 का अंडरस्टैंडिंग, विच इज ऑब्वियसली नॉट वॉट इंडिया वॉन्ट्स। दिस इज अगेन वॉट द राइटर इज ट्राइंग टू पुट अक्रॉस। देन ही कम्स टू चाइना। तो अब हमने कश्मीर का एस्पेक्ट देखा, उसके बाद में हमने पाकिस्तान का एस्पेक्ट देखा। अच्छा, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये पाकिस्तान की हिपोक्रेसी भी है। पाकिस्तान भारत से ये कह रहा है कि आपने जो है वो आर्टिकल 370 एब्रोगेट करके जो है वो सिचुएशन चेंज की, ऑल्टर की, लेकिन हमसे पहले पाकिस्तान खुद बहुत दफा ग्राउंड सिचुएशन जो है वो पीओके के अंदर में चेंज कर चुका है। गिलगित बाल्टिस्तान का जो एरिया है ये उसने अपना एक नया प्रोविंस के तौर पे उसने उसको एक्सेप्ट किया है। तो दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट एंड मोस्ट ब्लेटेंट काइंड ऑफ वायलेशन ऑफ शिमला अग्रीमेंट। पाकिस्तान ने खुद इस चीज को जो है वो किया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चाइना की बात करते हैं। बीजिंग वॉज अनईजी अबाउट इंडियाज डिसीजन बिकॉज दो एस्पेक्ट्स हैं यहाँ पर। पहला तो अक्साई चिन का क्लेम, ठीक है, अक्साई चिन के रिलेटेड क्लेम चाइना का है, एज इन चाइना के पास पोजिशन है और हमने उसको एसर्टिवली रखा हुआ है, तो वहां पर में एक कॉन्फ्लिक्ट का स्कोप क्रिएट हो गया। और दूसरा लद्दाख की बॉर्डर, क्योंकि लद्दाख की बॉर्डर जो है वो डिस्प्यूटेड है, इस वजह से चाइना ने अगेन इस चीज को भी जो है वो सेंसिटिवली लिया है ऐसा दिखता है। तीसरा पाकिस्तान का इंस्टिगेशन, ऑब्वियसली पाकिस्तान की वो स्ट्रेंथ नहीं है कि वो इंडिया के सामने कहीं पर भी मैचअप कर सके, तो चाइना के जरिए से चाइना को इंस्टिगेट करके वो इंडिया के खिलाफ में कहीं ना कहीं उसने भी रोल प्ले किया है, इज वन डायमेंशन टू दिस। पाक एंड चाइना कॉन्कर द जेएनके डिसीजन चेंज द स्टेटस ऑफ टेरिटरी हुज बॉर्डर आर बीइंग नेगोशिएटेड। अब यहां दिक्कत ये हो गई दोस्तों, राइटर ये इस पर लेकर आ रहा है कि पाकिस्तान और चाइना इस चीज की वजह से इस मुद्दे पर दोनों एक मत पर आ गए हैं, ठीक है। अब तक हम पाकिस्तान के साथ में इंडिविजुअली डील कर रहे थे और चाइना के साथ में इंडिविजुअली, ठीक है, लेकिन कुछ हमारे स्टेप्स के चलते राइटर इज आर्ग्यूइंग दैट बोथ ऑफ दीज हैव फाउंड अ कॉमन ग्राउंड व्हिच वी वुड नॉट हैव ऑब्वियसली प्रेफर्ड। फॉलोआउट ऑफ इंडियाज ऑफिशियल स्टैंड, इसमें और ज्यादा कॉम्प्लिकेशन
जो हमारे स्टेटमेंट्स हुई उसकी वजह से क्रिएट हुआ, और चाइना ने फिर जो है उन स्टेटमेंट्स को यूज करके अपनी बात को जस्टिफाई किया. व्हेन प्राइम मिनिस्टर व्हाइल रेफरिंग इन अ पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट ही सेड दैट नो इंकर्शन हैड टेकन प्लेस दैट वाज मिसयूज्ड बाय चाइना टू कंसीड और टू आर्ग्यू दैट व्हाटएवर हैपेंड ऑन देयर साइड ऑफ द एलएसी व्हिच ऑब्वियसली वाज फॉल्स. सो ब्रिंगिंग पाक एंड चाइना टुगेदर दिस हैज बीन an inappropriate thing is what the writer wants to put across, that it was better or it would have been better for us to deal with China separately, aur wo deal karte hue fir hum specifically China ko zyada engage karke Pakistan ko hum isolate kar sakte the. By bringing them together this has created a little more challenge for India. Conclusion mein writer last mein kehta hai ki India is a very big country and it is too important a country to actually allow tactical issues to dominate our foreign and security policy decisions. Tactical कहते हैं कि ground level की छोटी चीजों के ऊपर जो decisions होते हैं वो tactical decisions होते हैं. Strategic decisions long term horizon के अंदर में जो broader impact रखते हैं उनको हम strategic कहते हैं. Tactical is immediate and narrow. Strategic is long term and broad. So we should not allow tactical things to compromise our strategic is what he's saying. Next article is signaling intent. This article is in context of government's decision that on government e-marketplace platform GeM jisko kehte hain jo bhi goods aayenge wahan par country of origin list hona chahiye. Theek hai, iske sath sath mein extent of local content matlab usme bharat ka कितना प्रोडक्शन के अंदर में उसका रोल है और गाइडलाइंस ऑन परसेंटेज ऑफ लोकलाइजेशन ये भी प्रोवाइड की गई है. ठीक है, ये सारा जो है ऑब्वियसली इसलिए किया जा रहा है कि भारत में भारत के गुड्स को प्रमोट किया जा सके. जेम प्लेटफॉर्म के ऊपर में जो गवर्नमेंट रिलेटेड प्रोक्योरमेंट्स होती हैं उसके सारे वेंडर्स अवेलेबल होते हैं. तो गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट के अंदर में वेंडर्स हैव टू स्पेसिफिकली स्पेसिफाई रिगार्डिंग द ओरिजिन local content and also ensure percentage of localization as government is asking for it. Context obviously hum miss nahi kar sakte iska. China ke sath mein jo tensions hain uska context yahan par mein zarur important banta hai. The article criticizes this particular move because it gives us some reasons kyun ye sahi nahi hai. Writer batate hain ki make in India has not succeeded and instead India has moved towards import substitution plants making goods for domestic consumption. Make in India mein jahan par humne Bharat ko manufacturing hub banane ka faisla kiya tha usme humko success nahi mila hai aur uski jagah par hum bas local consumption ke liye manufacturing kar rahe hain. Ye jo drive for self reliance ya atmanirbhar abhiyan jisko kaha gaya hai iski wajah se अगेन द हिंदू इज क्रिटिसाइजिंग इट्स एन एडिटोरियल इसकी वजह से भारत की इंडस्ट्री का जो ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस है वो कम हो जाएगा. जब हम अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं कि हम भारत की ही चीजें बाय करेंगे वेरी वेल इंटेंशन दैट इज अंडरस्टैंडेबल बट प्रैक्टिकल लिमिटेशन द हिंदू इज सीइंग इसका ये होता है कि फिर हमारे प्रोडक्ट्स की जो ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस है वो कम हो जाती है. ठीक है, क्वालिटी और कॉस्ट इनको नजर में ना रखते हुए हम सिर्फ उसके इंडियन होने पर ध्यान या तवज्जो देते हैं. ठीक है, शॉर्ट टर्म में ये अपीलिंग लग सकता है लेकिन लॉन्ग टर्म के अंदर में भारत की इंडस्ट्री के लिए ये खतरनाक है. अगर हम वो $5 trillion वाली इकोनॉमी बनाना चाहते हैं तो वी विल हैव टू हैव द क्वालिटी एंड स्टैंडर्ड ऑफ प्रोडक्ट्स व्हिच आर एक्सपोर्ट वर्थी. ठीक है, और इस किस्म का ककूनिंग या कुशनिंग हमारी इंडस्ट्री को कमजोर बनाता है रादर देन मेकिंग इट स्ट्रॉन्ग. हम बस डोमेस्टिक कंजम्पशन पर ही फिर लिमिटेड रह जाएंगे. It has also increased the clamor for boycott of Chinese goods. Already tensions hai hi aur uske chalte aur zyada fir is identification ki wajah se Chinese goods ke boycott ki demand aur strong hui hai aur hogi. Lekin ye practically mushkil hai kyunki jaisa humne last time dekha tha China ke goods par dependence hamara aur zyada bada hai rather than kam hona. Khas taur pe pharmaceutical sector jo hai वो चाइना के ऊपर में हेविली डिपेंडेंट है क्योंकि
जो बल्क ड्रग्स और इंटरमीडिएट्स होते हैं, जिनको दवाइयों को बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल्स हैं, इन शॉर्ट ये 70% हम चाइना से ही इंपोर्ट करते हैं। ठीक है, इस टाइप की डिपेंडेंस के चलते ऐसा एडवर्स आइडेंटिफिकेशन जो है वो प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करना मुश्किल है। तो फिर क्या करना चाहिए? वी शुड ओवरहॉल आवर ब्यूरोक्रेटिक प्रोसेसेस। प्रॉब्लम है हमारी सिस्टम्स, हमारे रेगुलेटरी सिस्टम्स जो है वो मैन्युफैक्चरिंग को एनकरेज नहीं करते हैं। वहां पर में रिफॉर्म्स की जरूरत है। मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटीज को हमको बढ़ाना होगा और हमारे सिस्टम्स की एफिशिएंसीज को इंक्रीज करना होगा। एजुकेशन, स्किल डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर, इस पर काम करना होगा। ठीक है, और ट्रेड के रिलेटेड जो रेटोरिक है हमारा, ट्रेड को जहां पर में हम वेपनाइज कर रहे हैं फॉरेन रिलेशंस के अंदर में, ये ना करते हुए जो भी हमारे डिस्प्यूट है चाइना के साथ में, उसको डिप्लोमेटिक और मिलिट्री लेवल पर हैंडल करना चाहिए रादर देन ट्रेड एलिमेंट पर ऐड करने। इसके बाद अगला आर्टिकल है अनमेकिंग इन चाइना। ठीक है, इसका आर्टिकल का भी कंटेक्स्ट सेम ही है, सिर्फ उसका ओरिजिन जो है वो अलग है, क्योंकि थोड़ा सा वक्त कम है हमारे पास में, 3 o'clock तक ये सेशन मुझे लेना है, एक्सटेंड कर सकता हूँ मैं, इसलिए मैं इस आर्टिकल को थोड़ा सा स्किप करता हूँ बिकॉज कंटेक्स्ट एंड पॉइंट्स आर सिमिलर। नेक्स्ट आर्टिकल इज कंट्रोल नॉट डिलीट। दिस आर्टिकल इज इन द कंटेक्स्ट ऑफ गवर्नमेंट्स डिसीजन of banning certain Chinese apps. You all know the famous ones, TikTok, UC browser, share it are the most popular ones. और ये क्यों भारत सरकार ने decision लिया है? Officially, Ministry of Electronics and Information Technology, MeitY, ऐसा short form लिखा जाता है, MeitY ने कहा है कि ये भारत के लिए जो है वो नए types के threats हैं, इसमें sovereignty और integrity compromise होती है, defense of India के लिए और सिक्योरिटी के लिए ये जरूरी है कि हम इन चीजों को स्टॉप करें। डेटा प्राइवेसी, ये भी बहुत बड़ा इशू है इन एप्स का, यूजर्स के डेटा को एक्सप्लॉइट किया जाता है और बहुत दफा भारत से बाहर ले जाया जाता है और ये नेचुरली भारत की सॉवरेंटी और इंटेग्रिटी के खिलाफ है। ठीक है, डेटा सिक्योरिटी और प्राइवेसी के चलते स्ट्रिक्ट रेगुलेशन एप्स का होना, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। आजकल बहुत सारे एप्स जो हम यूज करते हैं ये डेटा की सिक्योरिटी या प्राइवेसी को मेंटेन नहीं करते, ये बात कोई ढकी छुपी नहीं है, लेकिन राइटर कहता है कि इसका टाइमिंग जो है वो मिस नहीं किया जा सकता। अगेन चाइना का जो कंटेक्स्ट है वो यहाँ पर में सिग्निफिकेंट है। पहली चीज तो ये है कि ये चीजें, ये जो सब हमने ऊपर देखे पॉइंट्स, ये सिर्फ चाइना तक लिमिटेड नहीं है, लेकिन हमने सिर्फ चाइनीज एप्स को ही टारगेट किया है। अगर यही इंटेंट है तो फिर सभी इस किस्म के एप्स को हमको टारगेट करना चाहिए। ठीक है, और दूसरी चीज, ये कंसर्न्स भी नए नहीं है, ये पिछले कई सालों से हम इन प्रॉब्लम्स को जानते हैं, तो फिर अब एक्शन लेने की वजह ये कहीं ना कहीं चाइना को सिग्नल करना यही है। ठीक है, अगर चाइना के सिग्नल की भी बात है तो इस सिग्नल के अंदर में भी हमने कोई स्ट्रॉन्ग स्टेप नहीं लिया है बाय बैनिंग द एप्स, इज व्हाट द हिंदू सेज। सो फर्स्ट वी नीड टू कंट्रोल एंड ट्राई टू इंश्योर कंप्लायंस फ्रॉम दीज एप्स rather than arbitrarily banning or deleting them. So this was the article regarding this issue. Ab iske baad agle topic ya agle article par chalte hain, which is US trial at the Hague. Is article ka background hai Trump prashasan ke naye sanctions on International Criminal Court ICC. This action of Trump administration on the ICC is against ICC's high profile investigation to bring justice to victims of war crimes and crimes against humanity. International Criminal Court isne ek investigation jo hai wo kiya tha regarding action of some of the US troops in Afghanistan. US troops ka 2003 se Afghanistan mein presence hai aur iske alawa Poland, Romania aur Lithuania in 3 East European deshon mein CIA ke What are called as black sites, जहां पर में उन्होंने interrogations किए हैं, वो मौजूद हैं। इन जगहों पर जो भी human rights का violation हुआ है, उसके खिलाफ investigation जो है वो ICC ने किया था, और इन investigations की preliminary findings जो है वो accept करके आगे की process जो है वो चलाई जानी है। इन findings में क्या मिला है? इन findings में torture, summary execution, post disappearance, रेप, इसके एविडेंसेस जो है वो मिले हैं, जिसके ऊपर अब जो है वो ट्रायल चलना है आईसीसी के अंदर में अगेंस्ट यूएस
पर्सनल मतलब यूएस गवर्नमेंट के लिए काम करने वाले लोगों के खिलाफ में। इसमें सिर्फ यूएस ही नहीं, तालिबान, हक्कानी नेटवर्क और अफगानिस्तान की खुद नेशनल फोर्स, इन पर भी इस किस्म के इल्जाम है और इनके ऊपर में भी प्रोसिक्यूशन होना है। इस पर अमेरिका का क्या कहना है? अमेरिका ये कहना चाहता है कि इस किस्म का इन्वेस्टिगेशन अमेरिका की नेशनल सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी के लिए खतरा है, ठीक है, इसलिए अमेरिका ने सैंक्शंस लगा दिए हैं आईसीसी और इस इन्वेस्टिगेशन टीम के मेंबर्स पर, ठीक है, उनकी फैमिली मेंबर्स पर भी ट्रैवल बैन्स लगा दिए गए हैं। यूएस हैज ऑलवेज रिफ्यूज्ड टू रिकॉग्नाइज आईसीसी ज्यूरिसडिक्शन। यूएस ये कहता है कि आईसीसी को यूएस के ऊपर में कोई अधिकार नहीं है, कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो यूएस को यू नो ट्राई इट कैन नॉट कॉल यूएस टू जस्टिस, ठीक है, और रीजन उसके पीछे ये है दैट यूएस इज नॉट पार्ट और नॉट पार्टी टू द रोम स्टैट्यूट। आईसीसी का जो क्रिएशन हुआ था दैट वॉज बेस्ड ऑन द रोम स्टैट्यूट और यूएसए इस रोम स्टैट्यूट का पार्ट नहीं है, इसलिए यूएसए कहता है कि आपको हमारे ऊपर अधिकार नहीं है कि आप हमारे लोगों के ऊपर में कोई इन्वेस्टिगेशन करें। दिस ब्रिंग्स अस टू नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, व्हाट डज दिस रोम स्टैट्यूट प्रोवाइड। दिस रोम स्टैट्यूट फ्रेंड्स प्रोवाइड्स प्रोसिक्यूशन ऑफ क्राइम्स कमिटेड इन द टेरिटरी ऑफ 123 स्टेट्स हु आर पार्टी टू द स्टैट्यूट। जो स्टेट्स इस स्टैट्यूट का पार्ट है उन स्टेट्स की टेरिटरी पर जब कोई क्राइम कमिट होता है, ठीक है, अब कौन कर रहा है वो इमटीरियल है, उनकी टेरिटरी के ऊपर में जब क्राइम कमिट होता है चाहे वो मेंबर कंट्री द्वारा हो या नॉन मेंबर कंट्री द्वारा, ठीक है, तो उस केस के अंदर में रोम स्टैट्यूट कहता है कि आईसीसी को ज्यूरिसडिक्शन है कि वो ट्रायल चलाए ऐसे क्राइम्स पर, ठीक है। अब यहां देखिए अफगानिस्तान और ये तीन ईस्ट यूरोपियन स्टेट्स जिनका हमने जिक्र किया था, पोलैंड, लिथुआनिया वगैरह, रोमानिया, ये तीनों स्टेट्स और अफगानिस्तान ये आईसीसी के पार्टीज हैं, रोम स्टैट्यूट के पार्ट हैं, ठीक है। इस वजह से भले से अमेरिका रोम स्टैट्यूट का हिस्सा नहीं है, इसके बावजूद एज पर रोम स्टैट्यूट आईसीसी का ज्यूरिसडिक्शन एक्सटेंड करता है अमेरिकन पर्सनल पर जिन्होंने ये क्राइम्स। इसके बाद सिचुएशन इन काबुल फिलहाल कैसी है ये राइटर हमको बताते हैं। 20 साल से चल रहे सिविल वॉर के चलते अफगानिस्तान के अंदर में सिचुएशन अभी भी बहुत खराब है। अमेरिका अफगानिस्तान से बाहर निकल रहा है, अगले साल की उन्होंने डेडलाइन रखी है और इसके लिए यूएसए और तालिबान ने एक डील साइन की है। अमेरिका को बाहर निकलने की इतनी जल्दी थी कि तालिबान के साथ में उन्होंने नेगोशिएशन किया, डील साइन की और वो भी तालिबान के टर्म्स पर साइन किए, ठीक है। इस डील के बावजूद तालिबान ने सीज फायर नहीं डिक्लेयर किया है, मतलब इट इज एट वॉर विद अमेरिकन फोर्सेस एंड द अफगान नेशनल गवर्नमेंट। इसके साथ साथ में तालिबान प्रिजनर्स 5000 प्रिजनर्स को छोड़ने का वादा भी अफगान नेशनल गवर्नमेंट से करवा दिया गया, ठीक है। नेचुरली यहाँ पर अगेन पॉलिटिकल एस्पेक्ट है, ट्रंप ने प्रॉमिस किया था कि मैं ये वॉर एंड करूंगा, अगला इलेक्शन अब आ रहा है तो उसके चलते ये डील एक पॉलिटिकल हिस्सा भी हम कह सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला आर्टिकल, अ टाइम टू यूनिवर्सलाइज पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ने पिछला जो लॉकडाउन का दौर गुजरा है पिछले कुछ महीनों का उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, ठीक है। इसके बावजूद राइटर कहती है दैट ये जरूरी है कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में कोई एक्सक्लूजन ना, मतलब कोई भी व्यक्ति जो है वो इस बात से महरूम ना रहे कि सरकार की पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से उसको सस्ते में या बिल्कुल सब्सिडाइज्ड कीमत पर अनाज ना मिले। एवरीबॉडी हैज टू बी इंक्लूडेड इन दैट एंड दैट इज व्हाई इन दिस आर्टिकल शी इज आर्ग्यूइंग फॉर यूनिवर्सलाइजिंग द पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक है। अब ये क्यों करना है उसके वो आर्ग्यूमेंट्स बताती हैं। अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी APU इसने रिसर्च किया था रिगार्डिंग वेरियस गवर्नमेंट इंटरवेंशंस और इस रिसर्च में ये पता चला कि मेजॉरिटी ऑफ द रिस्पोंडेंट्स इन्होंने ये बताया कि इनको सब्सिडाइज फूड ग्रेन जो है वो गवर्नमेंट रेशन शॉप से मिला है इस लॉकडाउन के पीरियड में। इससे ये बात साफ हो जाती है कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम
एक बहुत ही इफेक्टिव मैकेनिज्म है जिसने इस बुरे दौर में भी सामान्य जनता को राहत और हेल्प प्रोवाइड की है। इसी को अगर आप कॉन्ट्रास्ट करें तो सिर्फ 30% हाउसहोल्ड ने कहा था कि इनको जनधन डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जो है वो मिला किसी चीज का भी। तो राइटर वॉन्ट्स टू से कि डायरेक्ट फूड ग्रेन देना ये कहीं ज्यादा इफेक्टिव है एज कंपेयर टू डीबीटी इज व्हाट शी इज ट्राइंग टू आर्ग्यू। मतलब हम डायरेक्ट अनाज दें रादर देन हम पैसे दें। ये डिबेट चल रहा है दोस्तों आजकल कि हम यूनिवर्सल बेसिक इनकम प्रोवाइड करें, ठीक है, बाकी सारी सब्सिडीज बंद कर दो और देश में हर व्यक्ति को वेदर ही इज अ सुपर रिच यू नो बिजनेस टाइकून और द लास्ट पुअरेस्ट पर्सन इन द कंट्री, हर एक व्यक्ति को हर महीना एक फिक्स्ड इनकम हम उसके अकाउंट में डायरेक्टली पहुंचा देंगे। यूनिवर्सल बेसिक इनकम की ये कंसेप्ट है, ठीक है। उसके खिलाफ में जो थोड़े से लेफ्ट ऑफ सेंटर आइडियोलॉजी रखने वाले लोग हैं वो डायरेक्ट इन काइंड चीजें प्रोवाइड करने में बिलीव करते हैं, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू फूड थ्रू द पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। देन द राइटर टेल्स अस व्हाट आर द चैलेंजेस ऑफ द पीडीएस। फर्स्ट चैलेंज इज मेनी आर लेफ्ट आउट, एक्सक्लूजन एरर बहुत बड़ा है, ठीक है। 2011 के पॉपुलेशन के बेसिस पर पीडीएस चल रहा है लेकिन 10 साल में भारत का पॉपुलेशन बहुत आगे बढ़ गया है, इस वजह से इसमें रिविजन की जरूरत है। ये दूसरा प्रॉब्लम, सेवरल मोर नीड हेल्प ऑन अकाउंट ऑफ इकोनॉमिक डाउनटर्न। पीडीएस में जो लोग एलिजिबल पहले नहीं थे उनकी इकोनॉमिक हालत अच्छी थी, ऐसे कई लोग आज मंदी के चलते लॉकडाउन के चलते इकोनॉमिकली बहुत बुरे दौर से गुजर रहे हैं और इनको हेल्प प्रोवाइड करना, सकर प्रोवाइड करना ये जरूरी हो गया है। सो दीज आर द चैलेंजेस ऑफ पीडीएस। देन शी टेल्स अस व्हाई डीबीटी इज बीइंग डिमांडेड इंस्टेड। डीबीटी इसीलिए कहा जा रहा है क्योंकि भारत सरकार को फिस्कल डेफिसिट का भी ध्यान रखना पड़ता है। फिस्कल डेफिसिट ऑलरेडी हमारा मैसिवली इंक्रीज हो चुका है और ये भी इंक्रीज जो है वो पूरा रिफ्लेक्ट नहीं करता क्योंकि बहुत सारी बोरोइंग जो है वो ऑफ बजट भारत सरकार करती है। तो एक्चुअल फिगर जो गवर्नमेंट स्टेट कर रही है हमारा फिस्कल डेफिसिट उससे ज्यादा है, ऐसा बहुत सारे एक्सपर्ट्स मानते हैं, ठीक है। राइटर सेज लेकिन ऐसे दौर में ये डीबीटी जो है वो सही रिस्पॉन्स नहीं है। जैसा यहाँ स्टेटिस्टिक्स में हमने देखा एक्चुअल ट्रांसफर ऑफ फूड ग्रेन ये ज्यादा इफेक्टिव होता है रादर देन पैसे देने से। एक बड़ा आर्ग्यूमेंट जो किया जाता है डीबीटी के फेवर में वो है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का बर्डन। फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की जो फाइनेंसेस हैं, बाय द वे एफसीआई जैसा आप जानते हैं ये हमारी पूरी फूड इकोनॉमी मैनेज करने वाली ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। किसानों से अनाज खरीदना, उनको ट्रांसपोर्ट करना, स्टेट्स तक देना, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में पहुंचाना, ये काम जो है वो एफसीआई करती है। एफसीआई के फाइनेंसेस फिलहाल में बहुत बुरे हालात में है और 2.5 लाख करोड़ रुपए का कर्जा जो है वो एफसीआई पर है। अब इस बजट में और बोरोइंग करना है आगे वो अलग, ठीक है। ऑफ बजट अकाउंटिंग जो भारत सरकार करती है इसकी वजह से भी एफसीआई का बर्डन जो है वो बड़ा है और जो मिसमैनेजमेंट है एफसीआई के अंदर में उसकी वजह से भी ये फिगर्स बढ़े हैं। संगठन का मुद्दा सा दैट द बर्डन ऑफ एफसीआई इज बिकॉज ऑफ मिसमैनेजमेंट एट गवर्नमेंट लेवल एंड एफसीआई लेवल। That is not because the concept is problematic. The concept as such is good. The implementation of it has been problematic. Why should we avoid DBT then? Pehla reason she gives, cash transfer cannot substitute for food grains. देखिए आपने किसी फैमिली को अगर कैश भेज दिया और उस फैमिली का जो कर्ता धर्ता पुरुष है अगर वो मान लीजिए कि वो नशे का एडिक्ट है तो वो आए हुए पैसे घर में वो क्या करेगा? नेचुरली वो पैसे लेकर के वो नशा करेगा उस केस में, ठीक है। इससे बेटर ये है कि उसको पीडीएस के जरिए से उसके फैमिली को जो है वो अनाज दिया जाए ताकि जरूरत के वक्त में उनको खाने पीने के लाले ना पड़े, ठीक है। ये आर्ग्यूमेंट है अगेंस्ट डीबीटी। देर आर हायर नंबर ऑफ फेयर प्राइस शॉप्स देन बैंक ब्रांचेस। FPS यानी कि हमारे किराना राशन की दुकानें, इनका पेनिट्रेशन बैंक ब्रांचेस से ज्यादा है। बैंक अकाउंट्स बहुत दफा लोग गरीब लोग खोल देते हैं लेकिन प्रैक्टिकली देखा गया है कि वो उनको ऑपरेट नहीं करते, ठीक है। अकाउंट्स जो है वो डोरमेंट रह जाते हैं और बहुत दफा इन अकाउंट्स को चलाने की जो कॉस्ट होती है ट्रांजैक्शन कॉस्ट वो बहुत ज्यादा होती है। जैसे मैंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में कुछ वक्त काम किया है
तो ट्रेनिंग में हमको पढ़ाया गया था कि जब एक व्यक्ति बैंक में आता है कोई ट्रांजैक्शन करने के लिए, तो लगभग 70 रुपए के आसपास में बैंक पे खर्चा पड़ता है उसके आने की वजह से, ठीक है, 70 रुपीज। वो आएगा, स्टाफ के साथ इंटरेक्ट करेगा, उसके लिए स्पेस यूज होगी, सारी चीजें अगर हम फैक्टर इन कर लें तो 70 रुपीज के आसपास में ट्रांजेक्शन कॉस्ट होता है बैंक के लिए। वही अगर वो ATM यूज करता है तो कुछ 12-14 रुपए बैंक को उसके ट्रांजेक्शन का खर्चा होता है, क्योंकि ATM मेंटेन करना है, ATM की कूलिंग है, सिक्योरिटी गार्ड है, सारे खर्चे वगैरह आप एडजस्ट कर लें तो वो आ जाता है। और वही अगर इंटरनेट बैंकिंग यूज करता है अपने घर से अपने नेट यूज करके, तो 3-4 रुपए जो है वो ट्रांजेक्शन का खर्चा होता है। अब गरीब आदमी नेचुरली जब वो बैंक में जाएगा तो वो टेक्नो सेवी नहीं है, वो बैंक में जाकर के पैसा निकालेगा, बैंक के लिए भी ट्रांजेक्शन कॉस्ट बढ़ेगा और उसके लिए भी जो है वो दिक्कत आएगी। अब कई लोगों के एरिया से बैंक जो है 10-10, 12-12, 15-15 किलोमीटर दूर ब्रांचेस होगी, कईयों के दूर दूर तक ब्रांच नहीं होगी, तो ऐसे लोगों को जो है वो और ज्यादा दुश्वारी इसकी वजह से पेश आएगी। बेस्ड ऑन अर्लियर एक्सपीरियंस द ट्रांसफर विल नॉट बी इन्फ्लेशन इंडेक्स्ड, मतलब जो भी अमाउंट डिसाइड होगी एक परिवार के लिए, मान लो हम रेशन के लिए इतना पैसा देंगे, वो अक्सर भारत में एक्सपीरियंस राइटर कह रही है ऐसा रहा है कि वो हम इन्फ्लेशन के साथ में लिंक नहीं करते। आज डिक्लेयर कर दी तो कई महीनों तक सालों तक जो है वो वही अमाउंट फिक्स रहती है। अब इन्फ्लेशन तो मूव कर रहा है, ठीक है, अब इन्फ्लेशन इज गोइंग टू ईट अप इनटू दैट अमाउंट दैट गवर्नमेंट इज गिविंग, ठीक है, तो इससे बेहतर ये है कि उनको डायरेक्टली अनाज दिया जाए तो दैट वो इन्फ्लेशन से डीकपल हो जाए। दिस विल इम्पैक्ट फार्मर्स एज देयर विल बी लेस बाइंग एट MSP। फार्मर्स के लिए MSP एक रिलीफ है और उसके भारत सरकार जो बाइंग करती है वो नेचुरली उसको काफी हेल्प करता है। अगर हमने DBT पूरा कर दिया इसमें तो फिर फार्मर्स से MSP पर खरीदने की जो कमिटमेंट है उसको भी फिर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, क्योंकि फार्मर्स के लिए अच्छी बात नहीं है ऑब्वियसली। बहुत सारी स्टेट राज्य सरकारों ने भी इसका विरोध किया है, इस वजह से DBT नहीं करना चाहिए। दोस्तों मैं आर्टिकल्स में जो पॉइंट्स दिए गए हैं मैं उसी तरीके से उसके आपके सामने रखता हूँ। अब इसी मुद्दे के ऊपर में नीचे आप देखेंगे कि एक इनकम सपोर्ट स्कीम के ऊपर में भी आर्टिकल आया हुआ है, ठीक है, तो पर्सपेक्टिव्स एक ही चीज को देखने के अलग अलग होते हैं। इन सभी पर्सपेक्टिव्स को देखकर समझकर हमें अपना ओपिनियन वहां पर में बनाना होता है, ठीक है, तो इस चीज को याद रखिए आप, हम समझते हैं उन चीजों को और उसके बेसिस पे अपना खुद का ओपिनियन और डिसीजन बनाते हैं। आपका ओपिनियन आर्ग्यूमेंट्स, फैक्ट्स और फिगर्स के साथ में सब्सटेंशिएटेड और सपोर्टेड होना चाहिए और उसी के लिए हम ये एक्सरसाइज कर रहे हैं। अगला आर्टिकल, इन स्पेस ग्रोइंग प्राइवेट रूल। इस आर्टिकल का बैकग्राउंड है कि भारत ने एक नई ऑर्गेनाइजेशन इंडियन नेशनल स्पेस प्रमोशन एंड ऑथराइजेशन सेंटर इन स्पेस इसको बनाने का फैसला किया है ताकि भारत में स्पेस एक्टिविटीज में प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन हम और ज्यादा बढ़ा सके। इन स्पेस क्या करेगा, इन स्पेस इस सेक्टर में जो प्राइवेट प्लेयर्स काम करना चाहते हैं उनकी जरूरतों को समझेगा और इसरो की मदद से उनकी जरूरतों को अकोमोडेट करने की कोशिश करेगा। मतलब भारत के प्राइवेट सेक्टर की कंपनीज को एनेबलिंग एनवायरनमेंट प्रोवाइड करने का काम इन स्पेस करेगा इसरो की मदद से। क्या मदद होगी इसरो की, इंफ्रास्ट्रक्चर, रिसोर्सेज और डेटा, ये जो इंपॉर्टेंट चीजें होती है ये इसरो के पास में है, ये चीजों का एक्सेस भारत की प्राइवेट सेक्टर कंपनीज को दिया जाएगा। अब ये सवाल पैदा होता है कि जब इसरो इतना जबरदस्त काम कई दशकों से करती आ रही है तो फिर ऐसे किसी स्टेप की जरूरत क्या पड़ी, व्हाई अलाउ प्राइवेट पार्टिसिपेशन, रीजंस उसके पीछे, ऑलरेडी बहुत सारी एंसिलियरी चीजें, कुछ चीजों, कुछ पार्ट्स का मैन्युफैक्चरिंग, फैब्रिकेशन इसरो के लिए आज भी प्राइवेट सेक्टर कर रहा है, ठीक है, और हमने हमेशा पिछले कुछ सालों से खासतौर पर इस चीज को एनकरेज किया है ताकि ये इंडस्ट्री भी भारत में डेवलप हो सके। इस एरिया में बहुत सारी रिसर्च इंस्टीट्यूशंस भी अब पार्टिसिपेट कर रही हैं। जब भी इसरो का कोई लॉन्च होता है दोस्तों तो आप देखेंगे भारत की कोई ना कोई यूनिवर्सिटी उसमें अपना कोई छोटा सा सैटेलाइट जो है वो लॉन्च करती है, ठीक है, ऑफकोर्स वो स्टूडेंट सैटेलाइट्स होते हैं कुछ बेसिक फंक्शंस वाले, बट रिसर्च इंस्टीट्यूशंस का पार्टिसिपेशन बढ़ता जा रहा है। वर्ल्ड अगर आप इंडस्ट्री देखेंगे स्पेस इंडस्ट्री
तो उसके अंदर में भारत का जो पार्टिसिपेशन है ग्लोबल स्पेस इकोनॉमी का, इंडियन इंडस्ट्री का, हाँ इसरो की बात नहीं कर रहा हूँ, इंडियन इंडस्ट्री का पार्टिसिपेशन 3% है। भारत जैसा देश जो स्पेस में एक काफी डेवलप्ड देश है, ऐसे देश की इंडस्ट्री का नेचुरली दबदबा या स्कोप इससे ज्यादा होना चाहिए। इंडियाज इंडस्ट्री डज नॉट हैव द रिसोर्सेज। करेंटली हमारी इंडस्ट्री के बहुत सारे बॉटलनेक्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर, डेटा, रिसोर्सेज ये नहीं है, और ये सारी चीजें अमेरिका में अनलाइक दिस काफी पहले से प्रोवाइड की गई हैं। अमेरिका में पिछले 2-3 दशकों से वो इकोसिस्टम दिया गया है जहां पर में यूएस इलॉन मस्क की स्पेसएक्स जैसी कंपनी जो है वो अब मिशंस जो है स्पेस मिशंस जो है वो लॉन्च करने की कगार पर है। सो नेचुरली वी आल्सो नीड टू मूव अहेड एंड मेक द मोस्ट आउट ऑफ इट। भारत में स्पेस बेस्ड एप्लीकेशंस की डिमांड्स भी बहुत बढ़ती जा रही है और इसरो इन सभी चीजों को केटर नहीं कर सकता। इन सब के चलते प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन लॉजिकल लगने लगता है। इन स्पेस विल प्ले अ फैसिलिटेटर एंड अ रेगुलेटर रोल इन दिस कंटेक्स्ट। ये एक तरीके का इंटरफेस होगा, मतलब मध्यस्थ मिडल में होगा प्राइवेट सेक्टर और इसरो के बीच में। ठीक है, इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा होगा इसरो फिर छोटी मोटी चीजें जो है वो करना इसरो को नहीं पड़ेगा, वो इनस्पेस के जरिए से प्राइवेट सेक्टर में वो कैपेबिलिटीज डेवलप कराई जा सकती हैं, और फिर इसरो अपनी ताकत और तवज्जो जो है वो ज्यादा स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट्स के ऊपर में, बड़े लॉन्चेस के ऊपर में, नई टेक्नोलॉजीज, एक्सप्लोरेशंस, इन पर फोकस कर सकता है। अभी फिलहाल इसरो को कमर्शियल एस्पेक्ट भी बहुत ज्यादा देखना पड़ता है और वो ना करते हुए कोर साइंस और उन डायमेंशंस के ऊपर में इसरो फिर ज्यादा काम कर सकता है। ऑलरेडी देखिए कितनी चीजें लाइंड अप है इसरो के लिए, मिशन टू सन है, मून है, ह्यूमन स्पेस फ्लाइट है, और अगर हो सका तो ह्यूमन लैंडिंग ऑन मून भी हमारे पाइपलाइन के अंदर में बना हुआ है। इसरो फिलहाल में भारत की सारी डिमांड्स, स्केल इतना बड़ा है भारत का कि इसरो सभी डिमांड्स पूरी नहीं कर सकता, तो वहां पर प्राइवेट सेक्टर भारत का करें, डेवलप हो, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करें, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। तो ऐसे कुछ बेनिफिट्स हमको इस चीज के मिल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए मैं पूरा नोट तो बहुत दूर तक नहीं कर पाया, आधा ही डिस्कशन आज हम कर सकें। मैं नेक्स्ट वीक में डेफिनेटली इसका एक और सेशन प्लान करता हूँ और जो बची हुई हमारी नोट है अराउंड अबाउट हाफ नोट उसको कंप्लीट करते हैं। आज थोड़ी सी वक्त की लिमिटेशन है, 3 बजे तक जो है वो हमारे पास में टाइम था इस चीज का, वी आर ऑलमोस्ट देयर, सो वी विल कॉल इट अ डे फॉर हियर टुडे, बट दिस एक्सरसाइज विल कंटिन्यू। और मैं खास तौर पे आपसे ये कहना चाहता हूँ कि मैं जो रोज आपको आर्टिकल्स की लिस्ट दे रहा हूँ, आप उन आर्टिकल्स को पढ़कर आए, अपने खुद के नोट्स बनाकर आए। इस एक्सरसाइज का इंटेंशन ये बिल्कुल नहीं है कि आपको मैं स्पून फीडिंग करूँ, और आपका भी वो आई एम श्योर नहीं होगा, बट एक फैसिलिटेटिव मॉडल के फैसिलिटेटर मॉडल में ये एक्सरसाइज हम लोगों को करना है, जिससे आप जो है आपकी स्किल्स आप डेवलप कर सकें, आपकी कंसिस्टेंसी इंप्रूव हो सके, आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो और इन्हेंस हो सके। ठीक है, सो आई होप इनिशिएटिव आपको हेल्प कर रहा है, और अगर कर रहा है तो जैसा यूट्यूब पर कहा जाता है, डू लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब वगैरह वगैरह। ठीक है, चलिए, आई विल कॉल इट अ डे ओवर हियर। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी फॉर दिस सेशन।